السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمد ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما، اللهم فقهنا في الدين، اللهم بارك لنا في أوقاتنا. چلیں جی، آج ہے ہمارا پارا نمبر 10، سورہ الانفال جو تھی ہم اس کے بارے میں پڑھے تھے. بیسیکلی سورہ الانفال جو ہے وہ مال غنیمت کے بارے میں بتاتی ہے. کچھ حصہ اس کا ہم نے پارا نمبر 9 میں جو تھا وہ کور اپ کر لیا تھا. اور ایک اور چیز، یہاں پہ آیت نمبر 1 جو سورہ الانفال کی ہم نے کور کی تھی، جس میں صحابہ کرام نے یا اور بھی جو مسلمان تھے انہوں نے اس بات کا سوال کیا تھا اللہ تعالیٰ سے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال کیا تھا کہ آپ ہمیں مال غنیمت کے بارے میں بتائیے. تو آیت نمبر 1 میں صرف اتنا بتایا گیا کہ اللہ سے ڈرو اور آپس میں باہمی اصلاح رکھو، یعنی کہ صلہ رحمی کا کہا گیا، لیکن مال غنیمت کے حصوں کے بارے میں نہیں بتایا گیا. یعنی کہ سوال ہوا آیت نمبر 1 میں. اس کے بعد جہاں سے پارا نمبر 10 ہمارا سٹارٹ ہو رہا ہے، آیت نمبر 41، مال غنیمت کے حصے کس کس کے ہوں گے، اس کا جواب آیت نمبر 41 میں آئے گا. آیت نمبر 1 میں سوال تھا، درمیان میں مسلمانوں کی اصلاح کی گئی کہ نماز، روزہ، زکوٰۃ، ان سب چیزوں کا خیال رکھو، آپس کے رشتے جو ہیں ان میں صلہ رحمی رکھو. اور پھر آیت نمبر 41 میں اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے لوگوں تک یہ پیغام پہنچایا کہ مال غنیمت کے جو حصے ہیں وہ کس طریقے سے ڈیوائیڈ ہوں گے. تو پس منظر جو ہے وہ میں نے ذرا بتا دیا. اب چلتے ہیں آیت نمبر 41 کی ریڈنگ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. واٹس ایپ والے اسٹوڈنٹ جتنے بھی ہیں ان کو میں نے 10th پارے کا جو ترجمے کا پی ڈی ایف ہے وہ بھیج دیا ہے. اسکرین پہ میں نے شو کر دیا ہے گوگل والوں کے لیے، اور جو یوٹیوب والے ہیں آپ لوگوں نے ڈسکرپشن سے اس کا پی ڈی ایف ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے. وَعَلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. اور اے مسلمانوں، جان لو کہ تم جو بھی مال غنیمت حاصل کرو اس میں سے پانچواں حصہ یقیناً اللہ کے لیے اور رسول کے لیے اور اس کے رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں اور مسافروں کے لیے ہے. اور اگر تم اللہ پر ایمان لائے ہو اور اس پر جو ہم نے اپنے بندے پر فیصلے کے دن اتارا، یعنی کہ قرآن مجید، جس دن دو فوجوں میں ٹکراؤ ہوا تھا، اور اللہ ہر چیز پر خوب قدرت رکھنے والا ہے. یہاں پہ قرآن مجید، یہاں پہ غزوہ بدر کی جو ہے نا وہ بات ہے. اور اللہ ہر چیز پر خوب قدرت رکھنے والا ہے. مال غنیمت بیسیکلی وہ مال ہے جو کافروں سے کافروں پر لڑائی کی صورت میں جب ہمیں فتح ملتی ہے یا غلبہ ملتا ہے اس صورت میں حاصل ہونے والا مال ہے مال غنیمت. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ کا نام برکت کے لیے آیا ہے، اللہ کے پاس وہ حصہ کیسے پہنچ سکتا ہے؟ ٹھیک ہے. تو یہاں پر اللہ کا نام جو ہے برکت کے لیے آیا ہے، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آیا، اور پھر اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کا مطلب یہاں پہ یہ ہے کہ جو مال نبی کے حصے میں جائے گا مال غنیمت کا، وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رشتہ داروں میں، یتیموں میں، مسکینوں میں اور مسافروں میں تقسیم کر دیا کرتے تھے، اپنے پاس ایک بھی روپیہ نہیں رکھتے تھے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد میں سب میں ڈیوائیڈ ہو گیا، صحابہ کرام میں، غریب میں، مسکین میں، مسافروں میں. تو اس طریقے سے مال غنیمت کی جو ہے وہ تقسیم ہوگی. تو اس آیت میں بتا دیا گیا، بیسیکلی پہلی امتوں پر مال غنیمت حلال نہیں تھا. آسمان سے ایک آگ آتی تھی اور پورا کا پورا مال جو ہے وہ جل جاتا تھا، یا آئی ڈونٹ نو وہ کہاں جاتا تھا. اسی طرح لیکن امت محمدیہ جو ہے اس پر مال غنیمت جو ہے وہ حلال ہے. آیت نمبر 1 میں سوال آیا تھا صحابہ کی طرف سے، درمیان میں اللہ تعالیٰ نے اصلاح کی کہ مال کی طرف اپنا رجحان مت رکھو بلکہ حقوق اللہ اور حقوق العباد کی طرف اپنا رجحان رکھو. اور پھر اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اگر یہ مال ہے تمہارے پاس تو یہ آپسی رشتے میں فتنہ نہ بن جائے. تو 41 میں اس کا جواب آ گیا. ہوپ سو کہ یہ کنسیپٹ ہے مال غنیمت کا وہ آپ لوگوں کا کلیئر ہو چکا ہو. نیکسٹ ہے جی آیت نمبر 42، جب تم میدان بدر کے قریب والے کنارے پر تھے اور وہ کافر دور والے کنارے پر تھے، اور قریش کا تجارتی قافلہ تم سے بہت نیچے، یعنی کہ یہ جو قریش کا، میں تھوڑا سا اس کا پس منظر بتا دوں پھر آیت ریڈ کرتی ہوں. بدر کا ایک مقام تھا اور بدر کے قریب تھے مسلمان، کہ اس جو میدان تھا جہاں پہ غزوہ بدر ہونی تھی. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ مسلمان جو تھے بدر کے قریب تھے،
और जो काफिर थे जरा थोड़े से दूर थे अभी, लेकिन जो एक कुरैश का एक तजारती काफिला आ रहा था, और ये काफिला था बहरा कुलजम के साहिल पर था, ठीक है, वहां से आ रहा था। मुसलमानों का ये था कि हम मैदान जंग में जाने से पहले इनका ना, कुरैश का ये जो तजारती काफिला है, इसको पहले लूट लें, इनका जो माल वगैरह वो हम ले लें, और फिर यही माल जो है वो जंग में इस्तेमाल करेंगे। क्योंकि मैंने पहले भी जिक्र किया है कि 313 सहाबा कराम थे, गजवा बदर पहली जंग थी मुसलमानों की, दीन की सरबुलंदी की पहली जंग थी, 313 मुसलमान थे और 1000 कुफार की तादाद थी, ठीक है। पिछले पारे में सिर्फ हमने ये चीजें जो थी पढ़ी थी, तो 313 1000 पे गालिब आए थे, गजवा बदर जीती गई थी, फतह नसीब हुई थी। तो यहां पर अल्लाह ताला बता रहे हैं कि इस तरीके से सिचुएशन थी, इस तरीके से डिवीजन हो रही थी, और जो तिजारती काफिला था वो तुम्हारे नीचे, बहुत तुम्हारे नीचे था, ठीक है। और अगर तुम दोनों फरीक जंग के लिए आपस में वादा करते तो करा वक्त पर जरूर इख्तलाफ करते, लेकिन हुआ ये कि दोनों ग्रोह आमने सामने आ गए। यानी कि अगर तुम तिजारती काफिला पहले लूटने के लिए चले जाते तो वक्त ऊपर नीचे हो जाता, ठीक है। जो मैदान में कौम पहले पहुंचती वो अच्छे अच्छे स्पॉट पहले ले लेती, कहाँ पर पानी है, पानी की जो भी झील वगैरह है वो वाली उसके ऊपर कब्जा हो जाता, कहाँ पर टीले वगैरह हैं उस जगह पे कुफार पहले कब्जा करते। लेकिन हुआ ऐसा कि तजारती काफिले की तरफ मुसलमान नहीं गए, और ये दोनों एक वक्त में गजवा बदर जब हुई थी जिस मैदान में, उस मैदान में एक वक्त आमने सामने आए थे, ठीक है, ताकि अल्लाह इस काम को पूरा करे जो होने वाला था, यानी कि मुसलमानों की फतह। ये साथ साथ लिखते जाइए ताकि जो हलाक हो वो हुज्जत कायम होने से हलाक हो, यानी कि अल्लाह का दीन ही सरबुलंद है, ला इलाहा इल्लल्लाह, और शिर्क जो है उसका कोई भी ठिकाना नहीं है। तो यहाँ पे हुज्जत कायम होने से ही मुराद है, और जो जिंदा रहे वो दलील से हक पहचान कर जिंदा रहे, यानी कि अल्लाह एक है और बेशक खूब सुनने वाला खूब जानने वाला है। नेक्स्ट है आयत नंबर 43, ए नबी याद करें जब अल्लाह ने आपके ख्वाब में आपको इनकी तादाद कम दिखाई। अब यहाँ पे हुआ ये था, मैं इसका भी पस मंजर पहले बताती चलूँ, हुआ ये था कि रसूलुल्लाह सल्लम को एक ख्वाब आया, और आपको पता है कि ख्वाब जो है नबूवत का 40वां हिस्सा है। पीछे भी मैंने जिक्र किया था ख्वाब तीन तरह के होते हैं, अच्छा ख्वाब अल्लाह की तरफ से होता है जिसमें आपको कोई बिशारत मिलती है, जिसमें आप बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें देखते हैं, जैसे बाज दफ़ा हमने अपने आप को नमाज पढ़ते हुए देखा, बाज दफ़ा हज करते हुए देखा, बाज दफ़ा उम्रा करते हुए देखा, तो अच्छा ख्वाब हो गया, ठीक है। एक होता है बुरा ख्वाब, यानी कि जिसमें हम डर जाते हैं, जिसमें कोई चीज़ हमारे पीछे पड़ी है, कोई जानवर, कोई सांप, कोई भी रिप्टाइल्स वगैरह, ठीक है। इसके अलावा बुरा ख्वाब में वो कैटेगरी आती है जिसमें हम कोई हमारा अपना कोई अजीज कोई फौत हो गया, मदर की डेथ हो गई, फादर की डेथ हो गई, भाई की डेथ हो गई, नाना नानी दादा दादी जो क्लोज रिश्ता था उसकी डेथ हो गई, वो ख्वाब में नजर आया। फिर हम सुबह उठ के परेशान हो जाते हैं कि अच्छा मुर्दे जो है वो ख्वाब में आते हैं तो वो वहां पर ठीक नहीं है, तो उनको वहां पर खाना चाहिए, तो जितने लोगों को खाना खिलाया जाए। देखें शैतान जो है हमारे जो रिश्ते इस दुनिया से चले गए हैं और जो रिश्ते हमारे इस दुनिया में मौजूद हैं, जितने भी रिश्ते हमारे आ रहे होते हैं, या मुर्दे, मैं बेसिकली मुर्दे की पहली बात करती हूँ, जो मुर्दे होते हैं उनकी शक्ल में शैतान आके तंग करता है। एक कॉन्सेप्ट समझ लीजिए कि जब इंसान फौत हो जाता है वापस इस दुनिया में ना उसका जिस्म आ सकता है ना उसकी रूह आ सकती है। जब आप कब्र का अजाब का चैप्टर पढ़ें सही बुखारी से, या आप कह लें कि क्या मौत के बाद के जो मनाजिर बताए गए हैं सही बुखारी में या सही मुस्लिम में, जब हम उसको हदीस के अकॉर्डिंग रीड करते हैं तब हमारा जो है वो शरह सदर होता है और हमें ये कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर होता है कि रूह वापस नहीं आती, ना ख्वाब में आ सकती है, ना रियल में आ सकती है, ना हर जुमेरात की जुमेरात आ सकती है, ना हर बुध की बुध आ सकती है, ना हमारी कोई खीर हमने बना के छत पे रख दी ना वो खा सकती है, ठीक है। रूहें जो नेक रूहें होती हैं मौत के बाद इलीजीन में चली जाती हैं, जो बद रूहें होती हैं मौत के बाद सिजीन में चली जाती हैं। क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट? अब इस कॉन्सेप्ट को आपने इधर उधर नहीं करना। मजीद इसके बारे में जानने के लिए कि उखरवी जिंदगी में क्या क्या स्टेजेस हैं, उसके लिए मजीद आपने अपना जो आखिरत का जरा सारा कॉन्सेप्ट है सही बुखारी या सही मुस्लिम उसको भी डाउट कर लीजिए, ठीक है। तो ख्वाब दो किस्म, तीन किस्म के थे। दूसरा ख्वाब मैंने बताया शैतान की तरफ से होता है, मुर्दों को हमारे ख्वाब में दिखा के हमें परेशान करना, हमें गमगीन करना, हमें किसी किस्म का दीन का कोई काम ना करने देना, हमें घर का, हमें दुनिया का भी कोई काम नहीं करने देता कि हम परेशान हो जाते हैं कि अब्बा जी आज मेरे ख्वाब में आई या मेरी अम्मी मेरे ख्वाब में आई है। तो इस तरीके से जो बुरा ख्वाब है, जो हमें बुरा ख्वाब जो परेशान कर दे, जो गमगीन कर दे, वो शैतान की तरफ से होता है, शैतान तंग करने के लिए वो कर रहा होता है। फिर तीसरी किस्म के ख्वाब होते हैं,
वो ख्वाब जो हमें रोजमर्रा रूटीन के आ रहे होते हैं, यानी कि दिन में जो हमने काम किया, यानी कि मैं अगर सफाई कर रही हूँ तो मैंने देखा दिन में ख्वाब में मैं सफाई कर रही हूँ, ठीक है मेरे को कुकिंग का काम कर रही हूँ, यानी कि रोजमर्रा रूटीन अगर ख्वाब में रिपीट होती है वो रोजमर्रा के काम। तो तीन तरह के ख्वाब हैं। तो ख्वाब नबूवत का 40वां हिस्सा है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो रात को ख्वाब देखते हैं और सुबह उनको वो सच मिलता है। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश भी है और एक नेमत भी है। आपको पता है कि नेमत जो है वो आजमाइश के साथ आती है। जिन लोगों को ऐसे ख्वाब आते हैं वो इस कदर बेचैनी में रहते हैं कि अभी हमने रात ये ख्वाब देखा था कि ये हो जाएगा और वो सुबह दिन में पूरा भी हो गया है। बहुत सारे लोगों के साथ ऐसे मसले होते हैं। ठीक है, चले जी नेक्स्ट। अच्छा नहीं, हम इसी पस मंजर की बात करते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने ख्वाब में, कुफार चुके 1000 थे, तो आप सल्लम ने उनकी तादाद कम आप सल्लम को उनकी तादाद ख्वाब में कम दिखाई थी ताकि आपकी जो हिम्मत है वो कम ना हो। ठीक है, इसी तरह कुफार भी उन्होंने को भी मालूम हुआ कि जी इनकी तो तादाद है मुसलमानों की वो भी कम है, तो ये जरा थोड़ा सा रिलैक्स हो गई कौमें। तो यहाँ पर वही बात आ रही है कि ऐ नबी याद करें। अब रसूलुल्लाह सल्लम को नेमत याद करवाई जा रही है जब अल्लाह ने आपके ख्वाब में आपको उनकी तादाद जो थी वो कम दिखाई, और अगर वो आपको उनकी तादाद ज़्यादा दिखाता तो तुम ज़रूर हार देते और इस मामले में आपस में इख्तलाफ करते, लेकिन अल्लाह ने तुम्हें बचा लिया, बेशक वो सीनों के भेद खूब जानता है। जब हम घर में होते हैं, घर में भी मैं क्या बात करूँ, अगर फॉर एग्ज़ाम्पल एक लड़की है वो अपने घर से अब दूसरे घर गई है, ठीक है, अब उसने दूसरा घर देखना है, अब इतने ज़्यादा लोग आपके ख़िलाफ़ हो जाते हैं। एक वक्त ऐसा आता है, ऐसा होता है, सबके साथ होता है, सब इस स्टेज से गुजरी होती है ख़वातीन जब ससुरालों में जाती है, सब आपके ख़िलाफ़ हो जाते हैं लेकिन आपको मालूम नहीं होता। आप कहते हैं मुझे समझ नहीं आया, अभी बिल्कुल सब कुछ ठीक था, अभी बिल्कुल सब कुछ ख़राब हो गया, मुझे समझ नहीं आया। तो अल्लाह ताला कुछ चीज़ें हमसे पर्दे में रखते हैं, वो चीज़ें हमें बताने की मतलब अल्लाह ताला उसमें अल्लाह को ज़रूरत ही नहीं होती, क्योंकि अगर हमें सब के दिलों के हाल पता चल गए, कोई मेरे बारे में क्या सोचता है, कोई मेरे पीछे पीछे जाने के बाद क्या करता है, ये चलती ऐसी है, ये बैठती ऐसी है, ये खाती ऐसे है, ये खाना ऐसे बनाती, अगर ये सब चीज़ें एकदम मेरे सामने आ जाए तो मेरी हिम्मत ख़त्म हो जाए कि मैं कहाँ आ गई हूँ। हम जो जिस फोकस बेसिकली तो ससुराल सिस्टम जो है या ज्वाइंट सिस्टम जो है उसकी वजह से बहुत सी ग्रोथ जो है रुक जाती है। अल्लाह ताला ने इस सिस्टम को नहीं बनाया, ये हमारी सोसाइटी ने इस सिस्टम को बनाया है, लेकिन जब हमें कोई बात मालूम ही नहीं होती तो हम बहुत मजबूत रहते हैं। आहिस्ता आहिस्ता हमें एक एक करके बातें मालूम होना शुरू होती हैं, हम उस पर वर्क करते हैं, काम करते खुद को उस लेवल पर ले जाते हैं कि फिर हमें तकलीफ़ नहीं होती, लेकिन यकदम जब हमें इख्तलाफ पता चल जाए कुछ लोगों की तरफ से तो फिर क्या है, हमारी हिम्मत कम हो जाती है, आपस के जो मामलात हैं उनमें इख्तलाफात ज़्यादा आ जाते हैं। तो ये अल्लाह की हिकमत में से एक हिकमत, तो कान लगा के सुनने की ज़रूरत नहीं है कि वहाँ दूसरे कमरे से मेरे बारे में आवाज़ आ रही थी तो उसमें मेरे बारे में क्या बात हो रही थी। अपने बारे में बातें ना सुने, इस्लाम ने इस चीज़ से मना किया है कि कान लगा के यानी कि उसमें जासूसी मत करो, क्योंकि पता है कि अगर इस तरीके की कोई चीज़ की, इस तरीके का कोई अमल किया, खुद ही परेशान होंगे, अपनी ही हिम्मत कम होगी और आपस के मामलात में इख्तलाफ होगा। तो कोई अगर घर वाले पूछेंगे कि तुम्हें ये बात कैसे पता लगी, ये तो बात हमने तुम्हारे सामने नहीं की थी, तो क्या हम वहाँ पे ये बात करेंगे कि मैंने कान लगा के सुनाई थी। जिस चीज़ को अल्लाह ने पर्दे में रख दिया उस चीज़ को पर्दे में रख दिया, जिस चीज़ को अल्लाह ने कम दिखाया उसको कम ही देखे। ठीक है, ठीक है जी। तो नेक्स्ट है हमारे पास आयत नंबर 44। और ऐ मुसलमानों याद करो, जब तुम काफिरों के आमने सामने हुए तो अल्लाह ने उन्हें तुम्हारी नज़रों में थोड़ा दिखाया। अब ख्वाब में भी अल्लाह ताला ने काफिरों की तादाद थोड़ी दिखाई थी और आमने सामने भी काफिरों की जो तादाद थी अल्लाह ताला ने कम ही दिखाई, नज़र ही नहीं आ रहे थे। ठीक है, बाज़ दफ़ा मैं वही बात आपको मैंने क्यों प्रैक्टिकली जो है उसको एग्जाम्पल सेट करके बताया। बाज़ दफ़ा हमारे सामने चीज़ें होती हैं, हम नज़र ही नहीं आ रही होती, हम कहते मुझे तो पता ही नहीं फ़लाने मेरे बारे में ये बात की। अच्छा फ़लाँ, अगर आपको कोई घर में से भी बता दे, अच्छा मुझे तो इल्म ही नहीं था। तो अल्लाह ताला ख्वाब में भी नहीं कम दिखा रहे थे तादाद और सबके सामने भी उसको कम दिखा रहे थे, आमने सामने भी, और तुम्हें उनकी नज़रों में थोड़ा दिखाया ताकि अल्लाह उस काम को पूरा कर दे जो होने वाला था, और सब काम अल्लाह ही की तरफ लौटते हैं। ऐ ईमान वालों, जब किसी ग्रोह से तुम्हारा आमना सामना हो तो साबित कदम रहो और अल्लाह को खूब याद करो ताकि तुम फलाह पा जाओ। यानी कि इंतहाई मुश्किल हालात में जंग लगने वाली है तो दो चीज़ें बता दी गई, साबित कदम और अल्लाह को याद करो। जब हमारे सामने कोई मुश्किल पेश आती है या कोई मेरे खिलाफ बात करता है तो मेरा रवैया क्या होना चाहिए, साबित कदमी इख्तियार करें। अगर किसी ने आपके बारे में बात कह ही दी है कि ये चलती ऐसी है, ये बैठती ऐसी, इसका रंग ऐसा है, इसका कद ऐसा है, इसको मामला देखने नहीं आते, इसको बच्चा देखना नहीं आते, इसको ये काम करें, तो ओके इट्स ओके, साबित कदम रहे और अल्लाह को याद करें, अल्लाह गाइड करेगा हर चीज़ को। अगर देखें बाज़ दफ़ा जो ये दुश्मनी होती, मैं इसको दुश्मनी वर्ड इसलिए कह रही हूँ,
बाज़ दफ़ा जो ये मुखालफत होती है ना, वो इंसान को ऊंचा उड़ाने के लिए ही आती है और इंसान को मजबूत बनाने के लिए ही आती है। मुश्किल कभी भी इंसान को छोटा बनाने के लिए नहीं आती। कोई हमारे बारे में बात कर जाए, हम कब क्या अपने उस स्किल पे काम नहीं करते? अगर किसी ने मेरे किसी भी स्किल पे उंगली उठा दी है कि तुम्हें तो ये काम आता ही नहीं है, उठा दी ना, तो क्या हम उसकी उंगली उठाने के बाद खुद ये बात सोचें, क्या हम किसी की कोई एलिगेशन लगाने के बाद, कोई इख्तलाफ करने के बाद, क्या अपने स्किल को इम्प्रूव करते हैं या अपने स्किल को छोड़ देते हैं? नहीं, अल्लाह ने हमारे अंदर एक आला रखा, हम उस पर वर्क करते हैं। तो बाज़ दफ़ा इख्तलाफ करने वालों की जो बातें हैं हमारे हक में बहुत अच्छी साबित होती हैं और हम कामयाब हो जाते हैं। दुश्मन कोई ऐसी बात कह जाता है कि जो हमें यूं करके लगती है और हम जो है वो कामयाबी की राहों में चल पड़ते हैं, और फिर बाज़ दफ़ा उस दुश्मन को याद करते हैं कि अच्छा वो फलां किसी ने कहा था कि तुम्हें तो कुछ भी नहीं आता, तुम तो अपनी ज़िंदगी में इतना ज़्यादा सक्सेस ही नहीं हुई और तुमने कुछ किया नहीं, तुम तो कॉलेज लाइफ में ऐसी थी, अब तो मैं इस लेवल पर पहुँच गई हूँ, हाँ उसने फलां टाइम पर मुझे थोड़ा सा चढ़ाया था और मुझे वो बात लगी और मैं इस लेवल पर पहुँच गई, मुझे किसी कंपनी ने हायर कर लिया या मेरी अच्छी जॉब लग गई। ठीक है, तो बाज़ दफ़ा इख्तलाफात जो है वो जरूरी है इंसान के लिए ताकि वो ऊंचा उड़ सके। नेक्स्ट, चलिए अल्लाह को बहुत कसर से याद करना है, रमजान बेहतर मौका है, इसमें कसर से तस्बीहात करें। तस्बीहात का पीडीएफ आप लोग साथ मैंने शेयर कर दिया था, जिसके पास ना हो तस्बीहात का पीडीएफ जो है मुझसे दोबारा ले लीजिए। नेक्स्ट चलिए आयत नंबर 46 की तरफ, वातियुल्लाहा व रसूलहू व ला तनाज़ऊ फतफशलू व तज़हबा रीहुकुम वस्बिरू वस्बिरू इन्नल्लाहा मअस साबिरीन। मुझे अल्लाह मेरे साथ चाहिए, मुझे दुनिया का कोई रिश्ता नहीं चाहिए, मुझे अल्लाह मेरे साथ चाहिए। तो अल्लाह ताला ने कहा मेरा साथ चाहिए, वस्बिरू तो सब्र करो। सब्र एक ऐसा पॉइंट है जिसके जरिए अल्लाह का साथ मिल जाता है, और अल्लाह और उसके रसूल की अताअत करो और आपस में झगड़ा ना करो, वरना तुम हिम्मत हार बैठोगे और तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी, और सब्र करो, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। देखें, झगड़ा इंसान को कामयाबी की तरफ लेकर नहीं जाता, और झगड़ा इंसान को जो है वो कमज़ोर बना देता है। आपस का झगड़ा जो है, जैसे देखें, अगर किसी ने कोई बात कह भी दी है तो हम जब आपस में झगड़ा करने लगते हैं तो फिर आपस की जो हिम्मत है वो ख़त्म हो जाती है और इंसान के जो रिश्ते हैं ऊपर नीचे हो जाते हैं, और बाज़ दफ़ा शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है कि ये बात तो इतनी ज़्यादा थी ही नहीं जिस पर मैंने झगड़ा कर लिया, तो हल्की सी बात ही, गुस्सा ठंडा होने के बाद। तो फिर क्या किया जाए, किसी किस्म का कोई इख्तलाफ आए वहां पे सब्र करें, क्योंकि अल्लाह बेशक सब्र करने वालों के साथ है। नेक्स्ट है जी आयत नंबर 47, और तुम उन लोगों की तरह ना हो जाओ जो अपने घरों से इतराते हुए और लोगों को अपनी शान दिखाते हुए निकले, और वो लोगों को अल्लाह की राह से रोकते थे और वो जो कुछ उसमें कर रहे हैं अल्लाह उसका इहाता किए हुए है। यानी कि लोगों को दिखाने के लिए कोई काम मत करो, सिर्फ अल्लाह की राह में जो है अल्लाह के लिए ही निकलो। ठीक है जी, और याद करो जब शैतान ने उनके अमाल उनके लिए सजाकर पेश किए और वो कहने लगा आज लोगों में से तुम पर गालिब नहीं आ सकता, आज लोगों में से कोई तुम पर गालिब नहीं आ सकता, और बेशक मैं तुम्हारा साथी हूँ। फिर जब दोनों फौजों का आमना सामना हुआ तो वो उल्टे पांव फिर गया और कहने लगा बेशक मैं तुमसे बरी हूँ, बेशक मैं वो फरिश्ते देख रहा हूँ जो तुम नहीं देख रहे, बेशक मैं अल्लाह से डरता हूँ और अल्लाह सख्त सजा देने वाला है। यहाँ पर ये झूठ बोल रहे हैं। अगर ये अल्लाह से डरता होता ना, यहाँ पर बेसिकली सारी शैतान की बात आ रही है, अगर ये अल्लाह से डरता होता तो ये ईमान ले आता, ये अब तक तौबा कर लेता। जो अल्लाह से डरता है वो ईमान ले आता है, वो तौबा करता है, लेकिन शैतान की जो हर चाल है वो झूठी है। अब इस आयत का थोड़ा सा पस मंजर जरा देख लीजिए और इसको नोट भी कर लीजिए जो मैं नोट करना है। बेसिकली मुशरिकीन जब मक्का से रवाना हुए थे ना जंग के लिए, तो उन्हें अंदेशा हुआ कि पीछे से जो है ना उनको कोई नुकसान ना पहुंचाए, जो भी उनका माल वगैरह वहां पे पड़ा हुआ है। तो शैतान जो है सराका बिन मालिक की सूरत में आया। सराका बिन मालिक ना एक कबीले का सरदार था, तो ये ना सराका बिन मालिक की सूरत में शैतान आया। जैसे आपको पता है ना कि फरिश्ते हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जो थे ना इंसानों की शक्ल में आते थे, दहिया कलबी की शक्ल में आते थे। अगर उन्होंने इंसानी शक्ल लेनी होती थी तो दहिया कलबी एक सहाबी थे जिनसे बहुत बड़ा एक गुनाह हुआ था कि वो जिंदा और बच्चियों को जो थे वो जिंदा दरगोर करते थे। ठीक है, लेकिन जब उन्होंने सारा मामला रसूलुल्लाह सल्लम के सामने ला के रखा कि मुझसे ये गलती हुई है, मैं अपने कबीले की जितनी भी औरतें थी, जितनी भी बच्चियां पैदा होती थी, तो मेरी ये ड्यूटी होती थी कि मैंने उनको जिंदा जो है वो दफन करना होता था। तो हज़रत रसूलुल्लाह सल्लम को जब उन्होंने सारा वाक्य बताया और ये बताया कि जब मैं किसी जगह पर जा रहा था, दहिया कलबी की यहाँ पे बात है, वो किसी जगह जा रहे थे, तो फिर उन्होंने बताया कि मैंने अपनी बीवी, मेरी बीवी जो थी वो हमल से थी, और मैंने अपनी बीवी को ये बात कही कि अगर मैं वापस आया
और तुम्हारे पेट में जो है बच्चा है, अगर वो बेटा हुआ तो उसको रख लेना, अगर बेटी हुई तो उसको जिंदा दफन कर देना। जब वो 6 साल के बाद तकरीबन, या 5 या 6 साल के बाद वापस आए, तो उन्होंने देखा कि किसी, उन्होंने दरवाज़ा नॉक किया तो एक बच्ची ने दरवाज़ा खोला। तो दहिया कलबी ने उनसे पूछा कि आप तुम कौन हो, तो उन्होंने कहा कि मैं इस घर के मालिक की बेटी। तो फिर दहिया कलबी ने कहा कि अगर तुम इस घर के मालिक की बेटी हो तो फिर अब तो है तुम्हें, तुम जिंदा नहीं रहोगी। और ये बात कह के वो घर में दाखिल हुए तो उन्होंने अपनी बीवी से मुखातिब होकर पूछा ये कौन है, तो उन्होंने कहा कि ये आपकी बेटी है, मेरा दिल नहीं चाहा कि मैं इसको जो है जिंदा दरगोर कर दूँ। तो फिर उन्होंने कहा कि इसको तैयार कर दो, दहिया कलबी ने कहा इसको तैयार कर दो। और तैयार करने के बाद अपनी बच्ची को वो ले गए, और लेने के बाद वो कब्र खोदने लगे, और उनकी बच्ची जो थी, जो बेटी थी उनकी, वो उनके कपड़ों से जो थी वो मट्टी झाड़ रही थी कि मेरे बाबा के कपड़ों पर जो है वो मट्टी गिर रही है। और एकदम ऐसा हुआ कि उन्होंने धक्का दिया और बच्ची को गड़े में गिरा के उसके ऊपर मट्टी डालने लगे। जब उसकी, उस बच्ची की गर्दन बाहर रह गई, तो उन्होंने कहा कि, वो बच्ची ने कहा कि अल्लाह जो है आखिरी नबी भेजेगा जो औरतों के हकूक लेकर आएगा, ठीक है। तो फिर रसूलुल्लाह सल्लम आए, उनकी नबूवत का वक्त आया, और फिर वो औरतों के लिए जो है वो अहकामात लेकर आए। तो इस तरीके से आखिरी जो वक्त, आखिरी वक्त में जो उस बच्ची के मुंह से यही लफ्ज थे कि एक आखिरी नबी आएगा जो औरतों के लिए भी हकूक लेकर आएगा, और फिर उसका चेहरा भी मट्टी से भर दिया गया और वो बच्ची जो थी वो फौत हो गई। फिर दहिया कलबी को ये बात पता चली कि एक नबी आया है जो दीन का पैगाम लेकर आया, तो फिर उन्होंने ये सारा वाक्या जो था रसूलुल्लाह सल्लम के सामने रखा कि मैं इस कदर गुनाहगार हूँ कि मैंने अपनी बच्ची को भी जो है वो जिंदा दरगोर किया है। तो रसूलुल्लाह सल्लम की आंखें जो थी वो आंसुओं से नम हो गई, और इसी तरह जितने भी सहाबा थे उनकी आंखें जो थी वो आंसुओं से नम हो गई। तो फिर रसूलुल्लाह सल्लम ने कहा कि दाहिया ये किस्सा दोबारा सुनाओ, तो उन्होंने ये किस्सा सारा दोबारा सुनाया। फिर उसके बाद जब ये किस्सा मुकम्मल हो गया, तो फिर रसूलुल्लाह सल्लम ने कहा कि दाहिया ये किस्सा दोबारा सुनाओ, तो उन्होंने वो किस्सा दोबारा सुनाया। तीसरी बार रसूलुल्लाह सल्लम ने कहा कि दाहिया ये किस्सा दोबारा सुनाओ, तो उन्होंने ये किस्सा दोबारा सुनाया। तो उन्होंने कहा मांगो, क्या मांगता? उसने कहा कि मैं अल्लाह आपके रब से जो है वो अपने गुनाहों की जो है वो बख्शिश मांगता हूँ। तो अल्लाह ताला ने दाहिया कलबी को माफ़ कर दिया। तो रसूल सल्लम ने कहा कि अल्लाह ने तुम्हारी जो तौबा है वो कबूल कर ली है। तो फिर दाहिया कलबी की तौबा ऐसी कबूल हुई, ऐसी कबूल हुई कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम वही लेकर दाहिया कलबी की शक्ल में आते थे, ठीक है। और दाहिया कलबी के बारे में यह आता है वो इस कदर खूबसूरत थी, इस कदर खूबसूरत है कि मोहल्ले की या गली की जितनी भी खवातीन थी वो घर से बाहर निकल के जो है वो उनको देखा करती थी। तो जब इंसान की तौबा कबूल हो जाए तो ऐसी कबूल होती है कि फरिश्ते भी उसकी शक्ल में वही लेकर आते हैं। इसी तरह शैतान जो था सराका बिन मालिक की शक्ल में आया था, क्या लेकर? शैतान मुशरिकीन को दिलासा देने आया था। क्या कह रहा था कि मुशरिकीन को फतह नसीब होगी, यानी कि गज़वा बदर जो है वो मुशरिकीन जीतेंगे, लेकिन ऐसा हुआ कि ये इनके साथ मिलके मैदान जंग में गया, और मैदान जंग में जाने के बाद उसने फरिश्तों को देख लिया, क्योंकि पीछे हमने क्या पढ़ा था कि फरिश्तों के जरिए अल्लाह ताला ने मैदान जंग में जो थी इनकी मदद की थी। तो जब उसने फरिश्तों को देखा तो भाग खड़ा हुआ और उसने कहा कि मैं अपने आप को तो बचाऊं, और फिर वो बेशक मैं वो फरिश्ते देख रहा हूं जो तुम नहीं देख रहे। आयत के हिस्से में मैं बेशक अल्लाह से डरता हूँ, अल्लाह सख्त सजा देने वाला है, जबकि ये अल्लाह से नहीं डरता, अगर ये डरता होता तो ये तौबा कर चुका होता। तो जितना भी बड़ा गुनाह हमसे सरजद हो जाए, माँ बाप की नाफरमानी कर दी, जिना कर दिया, कत्ल कर दिया, सूद ले लिया, शराब पी ली, जितना भी बड़ा गुनाह हो जाए अल्लाह से तौबा कर लें, अल्लाह से तौबा कर लें, मौत का फरिश्ता देखने से पहले पहले तौबा कर लें तो तौबा कबूल हो जाएगी। जिन्होंने तौबा कबूल की और अपनी इसलाह की, अल्लाह तो तौबा कबूल करने वाला है, अल्लाह को सजा दे के कुछ नहीं मिलेगा। शैतान ये बात कह रहा है तुमसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया, तुमसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया, अब तुम्हारी तौबा नहीं कबूल होगी, लेकिन ऐसा नहीं है, अल्लाह ताला तौबा कबूल करने वाला, चाहे जितना मर्जी बड़ा गुनाह हो जाए शिर्क की माफी नहीं है जब तक शिर्क छोड़ा ना जाए। नेक्स्ट है जी आयत नंबर 49। जब मुनाफिक और वो लोग जिनके दिलों में रोक था ये कहने लगे कि इन मुसलमानों को उनके दीन ने धोखे में डाल दिया है, और जो कोई अल्लाह पर भरोसा करे तो बेशक अल्लाह ज़बरदस्त खूब हिकमत वाला है, और काश आप देखें जब फरिश्ते काफिरों की जान कब्ज करते हैं वो उनके मुंह पर और उनके पीठ पर मारते हैं और कहते हैं कि तुम जला देने वाला अजाब चखो। यानी कि काफिरों की जब मौत के वक्त जो है वो रूह कब्ज की जाती है, जब काफिरों की रूह मौत के वक्त कब्ज की जाती है तो कैसे कब्ज की जाती है? उनके मुंह और पीठ पर मारा जाता है ताकि जो है उस उनकी जान पकड़ी जाए, ठीक है, और उनको जला देने वाला अजाब भी दिया जाएगा। ये इसी का बदला है जो तुम्हारे हाथों ने आगे भेजा, और ये जान लो कि बेशक अल्लाह अपने बंदों पर जुल्म करने वाला नहीं। तुम्हारे हाथों ने आगे क्या भेजा? वो अमाल जिसमें शिर्क था, जिसमें शराब थी, जिसमें कत्ल था, जिसमें जिना था, ये सब अमाल जो थे वो तुमने आगे भेजे। मौत से डर क्यों लगता है? क्योंकि हमने आगे अमाल नहीं भेजे होते तो हमें मौत से डर लग रहा होता है, लेकिन
अल्लाह ताला यहाँ पे क्या बात बता रहे हैं कि अल्लाह अपने बंदों पर जुल्म नहीं करता, क्योंकि अल्लाह ने अपने ऊपर जुल्म को हराम करार दिया है। जुल्म ये लोग अपने ऊपर खुद करते हैं शिर्क करने के बाद। उनकी आदत आले फिरौन उन लोगों की आदत जैसी है जो उनसे पहले थे। उन्होंने अल्लाह की आयात का इनकार किया तो अल्लाह ने उनके गुनाहों की वजह से उन्हें पकड़ लिया। बेशक अल्लाह बहुत ताकतवर सजा सख्त सजा देने वाला है। यानी कि फिरौन और आले फिरौन जो थे ये सब के सब जो थे अल्लाह की आयात को झुठलाते थे, तो फिर ये मुशरिकीन ने भी यही काम किया, तो फिर सबका जो अंजाम है वो यही होगा जो पीछे हुआ। नेक्स्ट आ जाइए जी आयत नंबर 53 में। ये इसलिए कि बेशक अल्लाह कोई नेमत जो उसने किसी कौम को बख्शी हो नहीं बदलता, यहां तक कि वो खुद अपने दिलों की हालत बदल डाले, और बेशक अल्लाह खूब सुनने वाला खूब जानने वाला है। देखिए गुनाह जो है वो नेमतों को ले जाती है। इमाम इब्नुल कय्यूम रहमतुल्लाह कहा करते हैं कि कभी भी किसी आदमी से कोई नेमत जायल नहीं होती मगर नाफरमानी की नहुसत से। बस अल्लाह जब किसी बंदे को नेमत अता करता है तो उसके लिए उसकी हिफाजत करता है और उससे उसको तब्दील नहीं करता। कौन? अल्लाह। और फेरता भी नहीं, यहाँ तक कि वो खुद अपनी ज़ात से उसको तब्दील करने की कोशिश में लगा रहता है। तो नाफरमानियों की वजह क्या बताई गई है कि नाफरमानियों की वजह से इबादत में कमज़ोरी भी होती है और रिस्क में तंगी भी होती है, बदमगजी भी पैदा होती है। तो जब हम ये परेशान हो जाते हैं मेरा रिस्क तंग हो गया, जब हम ये परेशान हो जाते हैं मेरी इबादत में कमी हो गई है, मुझसे उठा नहीं जा रहा, मुझ में सुस्ती आ गई है, तो ये देखे कि मैं अल्लाह की नाफरमानी कहाँ पर कर रही हूँ। मैं कहीं झूठ तो नहीं बोल रही, मैं कहीं चुगली तो नहीं कर रही, मैं अपने बच्चों पे कहीं जुल्म तो नहीं जुल्म तो नहीं कर रही, मैं अपने बच्चों के दरमियान कहीं एक दूसरे का हक एक दूसरे को तो नहीं दे रही, मैं किसी की पीठ पीछे बैठ के उसके लिए प्लॉटिंग तो नहीं कर रही, मेरे दिल में किसी के लिए कीना तो नहीं है, मैंने ज़कात दी हुई है, क्या मैं सदका खैरात करने वाली हूँ, क्या मैं नमाज पढ़ने वाली हूँ, क्या मैं ज़कात देने वाली हूँ, क्या मैं अपने शौहर की फरमा बरदार हूँ। अगर ये सारे काम दुरुस्त जा रहे हैं तो इबादत का भी मौका मिलेगा, इस कदर मौके मिलेंगे और रिस्क में भी फरागी आएगी। लेकिन इमाम इब्नुल कय्यम ने किस कदर खूबसूरत बात जो है यहाँ पे कही है कि जब इंसान खुद अपनी हालत बदलता है तब वो नेमत इंसान से छिनती है, अदरवाइज नहीं। तो यहाँ पर भी अल्लाह ताला ने 53 में ये बात एलैबोरेट कर दी है कि कोई कौम अपनी हालत खुद बदलती है। नेक्स्ट आ जाइए जी आयत नंबर 54 में। उनकी आदत आले फिरौन उन लोगों की आदत जैसे जो उनसे पहले थे, उन्होंने अपने रब की आयात को झुठलाया तो हमने उन्हें उनके गुनाहों की वजह से हलाक कर दिया और हमने आले फिरौन को गर्क कर दिया और वो सब जालिम थे। तो आले फिरौन को किस अजाब से दो चार होना पड़ा? पानी के अजाब से गर्क किया गया था उनको। बेशक ज़मीन पर चलने वालों में से अल्लाह के नज़दीक बदतरीन वो लोग हैं जिन्होंने कुफ्र किया फिर वो ईमान नहीं लाए। अल्लाह की ज़मीन पर चलने वाले बदतरीन लोगों, यहाँ पर बेसिकली एक बात समझ लीजिए, जानवर भी अल्लाह की पहचान रखता है, जानवर भी अल्लाह की पहचान रखता है, लेकिन इंसान को यहाँ पे बदतरीन जानवर कहा गया है क्योंकि वो कुफर करता और ईमान नहीं लाता। इमाम इब्नुल कय्यूम रहमतुल्लाह कहते हैं ईमान वाले क्यामत के दिन, कौन से ईमान वाले क्यामत के दिन फरिश्तों से ऊपर वाले दर्जे में होंगे, फरिश्तों से ऊपर होंगे, जबकि काफिर जानवरों से भी बदतर होंगे क्योंकि तौहीद नहीं उनके अंदर थी। नेक्स्ट चलिए आयत नंबर 56 में। और जिससे आपने मुआहदा किया फिर वो हर बार अपना अहद तोड़ डालते, वो जिनसे आपने मुआहदा किया फिर वो हर बार अपना अहद तोड़ डालते हैं और वो अल्लाह से ज़रा नहीं डरते, फिर अगर आप उनकी लड़ाई में पाएँ फिर अगर आप उनको लड़ाई में पाएं तो उनके साथ उन लोगों को भी भगा दें जो उनके पीछे हों, शायद कि वो नसीहत पकड़े, और अगर आपको किसी कौम की तरफ से खयानत यानी कि बदअहदी का खौफ हो तो बराबरी की सतह पर उनका अहद उनके मुंह पर मार दे मारे, बेशक अल्लाह खयानत यानी कि बदअहदी करने वालों को पसंद नहीं करता। यहाँ पे ज़रा देख लीजिए अहद के बारे में समझ लीजिए, जो बार बार अहद का वर्ड आ रहा है ना, इसका मतलब ऐसा है कि जैसे एक कौम के साथ सुलह का एक अहद हो चुका है कि तुम हमें नुकसान ना पहुंचाओ, हम तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, ठीक है। अगर किसी कौम और वो कौम मुशरिकीन की है, काफिरों की है, ठीक है, अब मुसलमानों ने उनके साथ अहद किया है तुम हमें तकलीफ ना पहुंचाओ, हम तुम्हें तकलीफ ना पहुंचाएंगे, तो अगर किसी कौम की तरफ से खयानत का बदअहदी का खौफ हो यानी कि वो हमला करने वाली हो यानी कि खयानत करे तो फिर तुमने भी उनके साथ जो है वैसा ही जवाब देना है जो उस कौम ने किया है। बेशक अल्लाह ताला खयानत यानी कि बदअहदी करने वालों को पसंद नहीं करता, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए आयत नंबर 59 में। और जिन लोगों ने कुफर किया वो ये ख्याल ना करें कि वो बच निकलेंगे, बेशक अपनी चालों से अल्लाह को आजिज़ नहीं कर सकते,
और उन काफिरों के मुकाबले के लिए तुम मकदूर भर कुव्वत और जंगी घोड़े तैयार रखो, जिससे तुम अल्लाह के दुश्मनों और अपने दुश्मनों को और उनके अलावा दूसरों को डराए रखो, जिन्हें तुम नहीं जानते मगर अल्लाह उन्हें जानता है। और तुम अल्लाह की राह में जो कुछ खर्च करोगे तुम्हें उसका पूरा पूरा सवाब दिया जाएगा और तुम पर जुल्म नहीं किया जाएगा। इंसान को बेसिकली बुरे वक्त के लिए तैयारी रखनी ही चाहिए, और नियमतें आपको पता है कि वो हमेशा नहीं रहती, और नियमतें अपने साथ जो हैं वो आजमाइशें लेकर आती हैं। खर्च करते रहें अल्लाह की राह में, सदका करते रहें, अपनी नेकियां जमा करते रहें, क्योंकि एक वक्त ऐसा आएगा कि ये नेकियां जो है वो काम आएंगी। नेक्स्ट है जी आयत नंबर 61, और ए नबी अगर वो सुलह की तरफ माइल हो तो आप भी उसकी तरफ माइल हो जाए, और अल्लाह पर भरोसा रखे, बेशक वही खूब सुनने वाला खूब जानने वाला है। अब यहाँ पे एक और जगह सुलह के बारे में बात की गई है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें नमाज रोज़ा ज़कात से अफजल दर्जे का अमल ना बताऊं? सहाबा कराम ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह जी बताइए। फरमाया, आपस में सुलह करवाना। एक वाक्या समझता है कि एक दफ़ा नमाज का वक्त हुआ चला था, तो रसूल सल्लम को बुलाया गया नमाज के लिए, तो आप जो है वो किसी की सुलह करवा रहे थे, तो नमाज का फिर नमाज किसी और ने पढ़ाई, तो फिर आपने अपनी नमाज जो है वो अलग से पढ़ी, लेकिन सुलह करवाई गई। सुलह को इतनी इंपॉर्टेंस दी गई है कि दो लोगों के दरमियान जो है वो सुलह करवाई जाए, ठीक है। हाँ, अगर कोई आपसे लड़ने के लिए आया, उजार वगैरह लेकर आया, जूते डंडे लेकर आया मारने के लिए, तो फिर वहाँ पर आप बैठ कर सुलह करवाएंगे? नहीं, वहाँ पर मुकाबला किया जाएगा, मार नहीं खा किया नहीं। अगर कोई इस लेवल पे पहुंच गया है तो इसी तरह, लेकिन अगर दो लोगों के दरमियान में सुलह करवाई जाए तो ये अमल ज्यादा मुस्तहिब है। तो देखिए अपने इर्द गिर्द कौन से दो ऐसे लोग हैं जो मुंह बना के जो है इधर उधर बैठे हुए हैं, तो उनके दरमियान जो है वो सुलह करवाई जाए। सुलह करवाने वालों के लिए बहुत ज्यादा जो है वो अजर होता है। चले जी, नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आयत नंबर 62, और अगर वो आपको धोखा देना चाहे तो बेशक आपके लिए अल्लाह काफी है, वही तो है जिसने अपनी मदद से और मोमिनों से आपकी ताईद की। यानी कि सुलह के नाम पर अगर कोई आपके साथ धोखा कर रहा है, आपकी तरफ से सुलह थी लेकिन सामने वाले ने धोखे से काम लिया, सुलह ने बस ऊपर ऊपर से सारा कुछ काम रखा, तो करना क्या है आपके लिए अल्लाह का? फइन हस्बकल्लाह, मेरे लिए अल्लाह काफी, अल्लाह उसकी चाल जानता है, वही तो है जिसने अपनी मदद से और मोमिनों से आपकी ताईद की। यानी कि यहाँ पर रसूल सल्लम को भी तसल्ली दी जा रही है कि माले गरीबत देखने के बाद ये जो लोग आपसे सुलह करने के लिए आए हैं, जो अहद करने के बाद आपके साथ मिल गए हैं, तो बाज धोखा भी हो सकता है लेकिन अल्लाह ताला आपकी मदद फरमाएंगे, ठीक है। और उसने उन मोमिनों के दिलों में उल्फत डाल दी, और अगर आप दुनिया भर के सब खजाने खर्च कर दे तो भी उनके दिलों में उल्फत ना पैदा कर सकते, लेकिन अल्लाह ही ने उनमें उल्फत डाली, बेशक वो जबरदस्त खूब हिकमत वाला है। जब एक इंसान अल्लाह का जिक्र करता है, अल्लाह की तस्बीह बयान करता है, अल्लाह की हमद करता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब एक इंसान ये सारे अमल कर रहा होता है तो फिर अल्लाह ताला जो है जिब्राइल अलैहि सलाम को बुलाते हैं, और जिब्राइल अलैहि सलाम से ये बात करते हैं कि ये बंदा जो है दुनिया में इस वक्त मेरा जिक्र कर रहा है, मैं इस बंदे से जो है मोहब्बत करता हूँ, ए जिब्राइल तुम भी इस बंदे से मोहब्बत करो। फिर जिब्राइल अलैहि सलाम जो है बाकी फरिश्तों के पास जाते हैं और ये बात कहते हैं कि फलां बंदा जो है इस दुनिया में फलां एरिया में बैठा हुआ है, फलां जगह पे, फलां फेज में, फलां गली में बैठा हुआ है, अगर वो अल्लाह का जिक्र कर रहा है, अल्लाह उस बंदे से मोहब्बत करता है और मैं उस बंदे से मोहब्बत कर रहा, तुम सब भी उस बंदे से मोहब्बत करो, तो सब फरिश्ते जो है उस इंसान से मोहब्बत करना शुरू कर देते हैं, और बाद में वो जो मोहब्बत है दुनिया वालों के दिलों में डाल दी जाती है। बाज़ दफ़ा हम ये बात कहते हैं कि फलां के साथ तो मैंने इतना ज़्यादा जो है कोई ऐसा अमल नहीं किया था, लेकिन वो कितनी अच्छी मेरी उसके साथ जो है वो बॉन्डिंग हो गई है, या फलां के साथ तो मैंने बहुत अच्छा किया था लेकिन उसके साथ मेरा उस तरीके का मामला नहीं हो सका। तो जब हम अल्लाह से दूर होते हैं तो लोगों के साथ भी मोहब्बतें उल्फतें कम होना शुरू हो जाती, क्योंकि आसमान से मोहब्बतें आना कम हो जाती हैं, लेकिन जब आप अल्लाह का जिक्र करते हैं, अल्लाह को खुश रखते हैं, तो फिर आसमान वाला भी हमसे मोहब्बत करता है, आसमान की मखलूक भी हमसे मोहब्बत करती है, और वो मोहब्बत दुनिया वालों में भी डाल दी जाती है। तो ये बात क्लियर हो जाए, जब कोई देख के हमें तेवरी चढ़ाता है तो सोचें अगर इसने मेरे साथ ये किस कदर में मेरे लिए मोहब्बत, इस कदर में मेरे लिए कोई इख्तलाफ है तो ज़रूर मेरे से कहीं अल्लाह के हक में कमी हो रही है। अगर कोई खुद ही आपके साथ जुड़ रहा है और खुद ही आपका उसके साथ जो है एक मामला इतना खूबसूरत लेवल पे पहुंच गया है, तो सोचिए कि कहीं ना कहीं मैं कोई ऐसे अमल कर रही हूँ कि जो अल्लाह को पसंद आ रहा है, और अल्लाह मेरी मोहब्बत जो है दुनिया वालों के दिलों में डाल रहे हैं, तो फिर अल्लाह की मोहब्बत में और ज़्यादा जो है खुशू से काम लें। नेक्स्ट चलिए आयत नंबर 63 में, ए नबी आपके लिए अल्लाह काफ़ी है और उन लोगों के लिए भी जो मोमिनों में से आपकी पैरवी करते हैं, ए नबी मोमिनों को जहाद पर उभारे, अगर तुम 20 सब्र करने वाले हो तो वो 200 काफिरों पर गालिब आएंगे। यानी कि 20 जो होंगे वो 200 पर गालिब आएंगे सब्र करने वाले,
अब यहाँ पे ये बात समझते जाइए कि अगर मैं एक हूँ तो मैं कितनों पर गालिब आ सकती हूँ सबर की वजह से, और अगर तुम में 100 साबिर हो तो वो 1000 काफिरों पर गालिब आएंगे। 100,000 पर 20-20 के हिसाब से करें ना, 20 अगर 200 पे है, 40 सबर करने वाले 400 पे गालिब आएंगे। अब ये जंग की मैदान, जंग के मैदान की बात भी हो रही है और आम रोजमर्रा में। और अगर तुम 100 हो गए सबर करने वाले, सबर से काम लोगे, जल्दबाजी नहीं करोगे, तो तुम 1000 पे गालिब आ सकते हो। और उनकी तादाद कितनी थी? 1000। फिर उसके बाद हुआ ये, अब ये क्वांटिटी पहले आई थी, हुआ ये कि अब अल्लाह ने तुमसे तखफीफ कर दी, यानी कि थोड़ा सा कम कर दिया, और उसने जान लिया कि तुम्हारे अंदर कुछ कमजोरी है, बाद जगहों पे तुम सबर उस तरीके से नहीं कर सकते। चुनाचा अगर तुम 100 सबर करने वाले हो तो तुम 200 पर गालिब आओगे। पीछे 100,000 पे गालिब आने थे, अब यहाँ पे 100 जो है वो 200 पे गालिब आएंगे। और अगर तुम में से 1000 ऐसे हो तो वो अल्लाह के हुक्म से 2000 पर गालिब आएंगे। अब बराबर का मामला हो गया, ठीक है, अब ज्यादा ही बराबर का मामला। अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है, किसी नबी के लिए लायक नहीं कि उसके पास कैदी हों, यहाँ तक वो जमीन में खूब रेजी करें, उन्हें कत्ल करें। मुसलमानों, तुम समाने दुनिया चाहते हो और अल्लाह तुम्हारे लिए आखरत चाहते हो, और अल्लाह जबरदस्त है, खूब हिकमत वाला है। जंगे बदर में जो कैदी थे ना, उनके बारे में वाजिया तौर पर जो था अभी अहकाम नहीं आए थे, फिर अल्लाह तला ने यहाँ पे जो है वह अहकाम थोड़े से वाजिया कर दिए कि कैदियों के साथ कुछ कैदी कैद कर लिए गए थे, कुछ कैदी जो है वो फिदिया लेके छोड़ दिए गए थे, ठीक है। तो फिर अल्लाह तला ने बाद में कुछ अहकाम जो थे वो कैदियों के लिए वाजिया कर दिए थे। और अगर अल्लाह की तरफ से पहले एक बात लिखी हुई ना होती तो तुम बदर के कैदियों से जो फिदिया लिया उसके बदले में तुम्हें बड़ा अजाब आ पकड़ता, यानी कि अल्लाह ने ये जो कैदियों के साथ मामला था फिदिया वाला, ये अल्लाह तला ने लिख दिया था। अगर ये लिखा ना होता और तुम जान मतलब अल्लाह के हुक्म के बगैर पैसे ले रहे होते, फिदिया ले रहे होते छुड़वाने के लिए, तो तुम पर अजाब आ जाता, लेकिन ये हुक्म आ चुका था। चुनाचा जो हलाल पाकीज़ा गनीमत तुमने हासिल की है उसमें उसमें खाओ, उसमें से खाओ, और अल्लाह से डरते रहो, बेशक अल्लाह बहुत बख्शने वाला निहायत रहम करने वाला है। अल्लाह का खाने के बाद, अल्लाह की ज़मीन पर चलने के बाद, अल्लाह के आसमान के तले जलने के बाद, अल्लाह की हर नेमत इस्तेमाल करने के बाद, अल्लाह की नाशुक्री मत करो बल्कि शुक्रगुजारी से काम लो। नेक्स्ट चलिए जी आयत नंबर 70, नाशुक्री की एग्जाम्पल देखें। आज इफ्तारी के टेबल पे, रमजान में इफ्तारी के टेबल पे हमारे सामने क्या कुछ नहीं होता, क्या कुछ नहीं होता, लेकिन हम कितना कुछ जो है नाशुक्री में बोल जाते हैं। ये खाना सही नहीं बना, या ये मैं नहीं खाती, मैं ये इफ्तारी में नहीं खाऊंगी, ये इफ्तारी में क्यों बना दिया, मैं तो सहरी नहीं कर सकूंगी, और फलां चीज़ कच्ची रह गई है, फलां चीज़ ऐसे बननी चाहिए थी, फलां में पानी में इतना मीठा हो गया, ये कर दिया वो कर दिया, हर चीज़ में मीन मेख निकालना। शुक्र अदा करें कि अल्लाह ने हमें रिस्क हमारे सामने तरह तरह का रखा है, कच्चा है या पका है, खा लीजिए उसको, अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए, क्योंकि इस वक्त बहुत सारे गजा में ऐसे लोग हैं जिनके सामने खाने पीने को कुछ नहीं है, वो खाली आसमान तले जो है इस वक्त बेघर बैठे हुए हैं और उनके पास खाने पीने को कुछ नहीं है। तो अल्लाह का शुक्र अदा करें और अल्लाह की नाशुक्री ना करें, क्योंकि वक्त बदलते देर नहीं लगती। नेक्स्ट है जी आयत नंबर 70, मैं जरा स्क्रीन शिफ्ट करूं, चले। ए नबी, जो कैदी तुम्हारे हाथ गिरफ्तार हैं आप उनसे कह दे, अगर अल्लाह तुम्हारे दिलों में भलाई पाएगा तो तुम्हें उस फिदिये से कहीं बेहतर अता करेगा जो तुमने उनसे लिया, और तुम बख्शिश और तुम्हें बख्श देगा, और अल्लाह बहुत बख्शने वाला निहायत रहम करने वाला है, ठीक है। यानी कि अल्लाह ने अगर तुम्हारे दिलों में बहुत ज्यादा भलाई पाई तुम्हें और बेहतर अता करेगा। और ए नबी, अगर वो आपसे खैम यानी कि दगा करना चाहे तो वो पहले अल्लाह ही से दगा कर चुके हैं, फिर उनसे उन्हें तुम्हारे कब्जे में दे दिया, फिर उसने उन्हें तुम्हें तुम्हारे कब्जे में दे दिया, और अल्लाह खूब जानने वाला खूब हिकमत वाला है। बेशक जो लोग ईमान लाए और उन्हें हिजरत की और अपने मालों और अपने जानों के साथ अल्लाह के नाम में जिहाद किया, और जिन्हें मुहाजिरों को अपने यहाँ जगह दी, यानी कि यहाँ पे इंसार हैं जिन्होंने मक्का से आने वाले मुहाजिरों को अपने घर जगह दी थी और उनकी मदद की, वो एक दूसरे की हमायती हैं। और जो लोग ईमान तो ले आए मगर उन्होंने हिजरत नहीं की, उनकी हिमायत से तुम्हें कोई गर्ज नहीं आता कि वो हिजरत करे, और अगर वो तुमसे दीन के मामले मदद मांगे तो तुम पर मदद लाजिम है। फिर उस कौम के खिलाफ नहीं कि जिनके तुम्हारे दरमियान कोई माहिदा हो, और तुम जो काम करते हो अल्लाह उसे खूब देख रहा है। जैसे कि आपको पता है कि मुहाजिरें हिजरत करके आए थे तो इंसार वालों ने अपने पूरे के पूरे घर जो थे उनके लिए खोल दिए थे और उनकी मदद की थी, और इसके अलावा जिन कौम के साथ मुआहदा हो चुका है और जिस मुद्दत तक जो है मुआहदा है, फिर उस मुआहदे के दरमियान दरमियान जो है उसको किसी किस्म की जो है वो तकलीफ नहीं दी जाएगी। और जिन लोगों ने कुफर किया वो आपस में दूसरे के हमायती हैं। ऐ मुसलमानों, अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो ज़मीन में फितना और बड़ा फसाद मचेगा। देख ले, बेसिकली मुहाजरीन और इंसार जो है वो एक दूसरे के हमायती हैं, एक दूसरे की मदद करेंगे, लेकिन विरासत में शरीक नहीं हो सकते। और यहाँ पर जिन लोगों ने कुफर किया है वो आपस में एक दूसरे के हमायती हैं। ऐ मुसलमान, अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो ज़मीन में फितना और बड़ा फसाद जो है मचेगा, यानी कि एक दूसरे को विरासत में हिस्सेदार नहीं बनाया जा सकता। चाहे आप तो किसी की दोस्त की बात हो रही है, दोस्तों को विरासत में हिस्सेदार नहीं बनाया जा सकता, उनको जो है वो वसीयत की जा सकती है। अगर किसी दोस्त के बच्चे दोस्त फोत हो गया
उसके बच्चे, उस दोस्त ने कुछ नहीं पीछे छोड़ा, तो आप अपने माल में से 1/3 हिस्सा जो है वसीयत कर सकते हैं, लेकिन विरासत में उनका हिस्सा नहीं होगा। और जो लोग ईमान लाए और उन्होंने हिजरत की और अल्लाह की राह में जिहाद किया और जिन्होंने मुहाजरीन को जगह दी और उनकी मदद की, वही लोग सच्चे मोमिन हैं, उनके लिए मगफरत और बायज़त रोजी है। और जो लोग बाद में ईमान लाए, उन्होंने हिजरत की और तुम्हारे साथ मिलकर जिहाद किया, तो वो भी तुम में से हैं। और अल्लाह की किताब में खून के रिश्ते आपस में एक दूसरे के ज़्यादा हकदार हैं, बेशक अल्लाह हर चीज़ को खूब जानने वाला है। जो रिश्ते खून के हैं वो ज़्यादा विरासत के हकदार हैं, विरासत उन्हीं में जो है वो तकसीम होगी। चलिए जी, नेक्स्ट है हमारे पास सूरह तौबा। सूरह तौबा के शुरू में आप लोग देख लीजिए कि सूरह तौबा के शुरू में जो है बिस्मिल्लाह का जो है वो नहीं लिखी हुई। सूरह तौबा का जो है दूसरा नाम है सूरह बरा, और इसमें मोमिनों की तौबा जो थी उसमें तौबा कबूलियत का जो है वो जिक्र आएगा। और सूरह तौबा के शुरू में बिस्मिल्लाह इस वजह से भी नहीं है कि जो पीछे मजमून चला आ रहा है ना गज़वे बदर का, गज़वे का या जिहाद का, मुसलमानों को जिहाद के लिए उभारा जा रहा है, तो इस वजह से, इस मज़मून की वजह से जो है यहाँ पे बिस्मिल्लाह ऐड नहीं की गई। जब भी सूरह तौबा आप पढ़ेंगे तो आप उसके शुरू में बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ेंगे। लेकिन अगर मैं देखूँ, आज अगर मैं पारा 10 जो है वो मुकम्मल करवाती हूँ और कल मैंने पारा 11 से स्टार्ट करना है, अल्लाह ताला अगर ज़िंदगी दे, तो पारा 11 में सूरह तौबा का कुछ हिस्सा आता है, तो फिर क्या मैं कल दरमियान से अगर सूरह तौबा पढ़ूंगी तो क्या मैं बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ूंगी? नहीं, मैं औज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह मैं दोनों पढ़ूंगी अगर मैं दरमियान से पढ़ूँ। लेकिन अगर आपने शुरू से पढ़ना हो तो उसमें बिस्मिल्लाह पढ़ने की इजाज़त नहीं है, मुमानियत है, मना किया गया है इसके मज़मून की वजह से। और मज़मून क्या है? मुसलमानों को जिहाद के लिए उभारा जा रहा है, इस पर जिहाद की बात चल रही है, दरमियान में बिस्मिल्लाह नहीं आएगी। लेकिन अगर मैंने आयत नंबर 1 आयत नंबर 2 पढ़ा के छोड़ दिया, मैं कहूँ कि अच्छा यहाँ से हम कल पढ़ेंगे, आयत नंबर 3 से अगर मैंने पढ़ना होगा तो, यानी कि दरमियान से मैंने पढ़ना होगा, तो मैं बिस्मिल्लाह पढ़ सकती हूँ। ठीक है, इस कॉन्सेप्ट को मैंने क्लियर करवा दिया। अब आयत नंबर 1 पे आ जाइए, बराअतुम मिनल्लाह व रसूलिह इलल्लज़ीन आहदतुम मिनल मुशरिकीन फसीहू फिल अर्ध 4 अशहर व अलमु अन्नकुम गैरु मुअज्जिज़िल्लाह व अन्नल्लाह मुख्ज़िल काफिरीन। अब इस सूरत के पस मंजर में देखिए, फतह मक्का के बाद 9 हिजरी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु और अली रज़ियल्लाहु अन्हु और दीगर सहाबा को ये आयात देकर मक्का में ऐलान करने के लिए भेजा था कि कोई भी बरहना हालत में अब मक्का का तवाफ नहीं करेगा। और उनको जो है 4 माह की मुद्दत दे दी गई थी कि 4 महीने का वक्त है आपके पास, सोच लीजिए, समझ लीजिए, यानी कि जो भी ईमान लाएगा तो वो मक्का की हदूद में रह सकता है और जो ईमान नहीं लाएगा 4 महीने के अंदर अंदर उनको जो है मक्का खाली करके यहाँ से जाना होगा। ठीक है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लम का जो है उस वक़्त दुनिया से जाने का वक्त करीब आ चुका था और ज़मीन को, मक्का की ज़मीन को शिर्क से पाक करना वहाँ पे मकसूद था, तो ये अहद आ चुका सूरह तौबा की आयत नंबर 1 और 2 में। चले इसको रीड करते हैं। ऐ मुसलमानों, जिन मुशरिकीन से तुमने अहद कर रखा है कि हम, मतलब हम तुम्हें कुछ नुकसान ही पहुँचाएंगे, तुम हमें नुकसान ना पहुँचाओ, ठीक है, अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से उन्हें साफ जवाब है, ख़त्म सारे अहद, क्लियर कट अहद अब क्या होगा। चुनाचा ऐ मुशरिको, तुम जमीन में 4 माह चलो फिरो और जान लो कि तुम अल्लाह को आजिज नहीं कर सकते, और ये कि अल्लाह काफिरों को रुस्वा करने वाला है। 4 मंथ लास्ट डेट आ चुकी है, 4 महीने का वक्त है, ये घर खाली कर दीजिए बैतुल्ला, उसके बाद आप जहां कहीं भी होंगे कत्ल किया जाएगा। अगली आयात में वो आएगा। ठीक है, आयत नंबर 3, और हज अकबर के दिन अल्लाह और उसके रसूल की जानिब से लोगों के लिए ऐलान है कि अल्लाह और उसका रसूल मुशरिकों से बरी ज़िम्मा है, लिहाजा ऐ मुशरिको अगर तुम तौबा कर लो तो ये तुम्हारे लिए बेहतर है, और अगर तुमने हक से मुंह मोड़े रखा तो जान लो कि तुम अल्लाह को आजिज़ नहीं कर सकते, और ऐ नबी आप उन काफिरों को दर्दनाक अजाब की खबर सुना दीजिए। फिर अहद पूरा होने के बाद फिर उनको कत्ल कर दिया जाएगा। यहाँ पर हज अकबर की बात आई है, हज अकबर से मुराद कत्ल ये नहीं है कि हज अकबर जुमे वाले दिन अगर किया तो उसको हज अकबर कहते हैं, और अगर जुमे के बगैर तो उसको हज असगर कहते हैं। नहीं, हज अकबर का मतलब यहाँ पे हज है और हज असगर का मतलब उमरा होता है। ये ना कॉन्सेप्ट जरा हमारा नहीं है, क्लियर नहीं है, तो उसको क्लियर कर लीजिए हज अकबर का मतलब क्या है। लेकिन जिन मुशरिकों से तुमने अहद किया फिर उन्होंने तुम्हारे हक में कोई कमी नहीं की और ना तुम्हारे मुकाबले में किसी मदद की, तो उनसे मुकर्रर मुद्दत तक उनका अहद पूरा करो, बेशक अल्लाह मुत्तकियों को पसंद करता है। ठीक है, 4 महीने के अंदर ना उन्होंने आपको तकलीफ दी ना आपने उनको तकलीफ दी, अब ऐसा है तो लेकिन 4 महीने की ही मुद्दत रहेगी, उनको वो इलाका छोड़ के जाना होगा जिनसे अहद भी किया होगा। फिर जब हुरमत वाले महीने गुजर जाए, हुरमत वाले महीने मैंने पहले भी जिक्र किया था, दोबारा एक दफा रिपीट कर देती हूँ, हुरमत वाले महीने कौन कौन से हैं? ज़िलक़ादा, ज़िलहज्जा, मुहर्रम, 3 महीने एक दूसरे के पीछे आते हैं, और रजब अलग से। 4 महीनों में जंग और किताल की इजाज़त नहीं है, इसको हुरमत वाले महीने कहा जाता है। तो मुशरिकीन को जहां कहीं पाओ कत्ल कर दो, ठीक है,
जब हुरमत वाले महीने गुजर जाए तो फिर क्या करो, मुशरिकीन को जहां कहीं पाओ उनको कत्ल कर दो और उन्हें पकड़ो और उनका मुहासरा करो और हर गात की जगह उनकी ताक में बैठो। फिर अगर वो तौबा कर लें और नमाज कायम करें और जकात दें तो तुम उनकी राह छोड़ दो, बेशक अल्लाह बहुत बख्शने वाला निहायत रहम करने वाला है। तौबा करने के बाद, माफ़ी मांगने के बाद क्या फिर चुप करके बाहर जाना? नहीं, अल्लाह ताला ने कहा तौबा करो, नमाज कायम करो, ज़कात दो, फिर इस्लाह ज़रूरी है अपनी। अपने आप को मुसलमानी की तरफ लेकर आना ही होगा, ईमान की तरफ लेकर आना ही होगा। तो हुरमत वाले महीने जब गुजर जाएंगे उनको कत्ल किया जाएगा, उनका मुहासरा किया जाएगा, कहाँ ये जा रहे हैं, घात लगाई जाएगी, जासूसी की जाएगी। ठीक है, आपको पता है कि घात लगाने की इजाज़त नहीं है लेकिन जंग की सूरत में तो है ना, तो घात लगाई जाएगी, जासूसी की जाएगी, फिर उनको कत्ल किया जाएगा जहाँ कहीं मिलेंगे 4 महीने गुजरने के बाद। ठीक हो गया जी। फिर अगर वो तौबा कर लें, नमाज कायम करें, ज़कात अदा दें, तौबा करने के बाद अपना अमल दुरुस्त करेंगे, सब सहाबा वहाँ पे रहने वाले उनका अमल देखेंगे, ये नमाजें पढ़ रहे हैं, ये ज़कात दे रहे हैं, तो फिर उनको छोड़ दो। आपको, आप सबको ये बात मालूम होगी कि रसूल सल्लम की दुनिया से जाने के बाद बहुत सारे ऐसे कबाइल थे जिनकी तरफ से जो है अहद शिकनी का जो है वो आया था और इन्होंने जो है वो ज़कातें देना बंद कर दी। तो फिर अबू बकर सदीक ने जो खलीफा बने थे, पहले खलीफा बने थे रसूल सल्लम के बाद, तो उन्होंने इनके खिलाफ जंग की थी जिन्होंने ज़कात देना बंद कर दी थी। ठीक है, नेक्स्ट है जी आयत नंबर 6। और ए नबी, अगर मुशरिकों में से कोई आपसे पनाह मांगे तो उसको पनाह दे यहाँ तक कि वो अल्लाह का कलाम सुन ले, फिर उसे उसकी अमन की जगह पहुँचा दे, इसलिए कि बेशक वो ऐसे लोग हैं जो इल्म नहीं रखते। यानी कि जो भी आपसे पनाह मांगना चाहते हैं उनको पनाह दी जाएगी, अल्लाह का कलाम सुनाया जाएगा, अमन की जगह पहुँचाया जाएगा उस मुआहदे के अंदर अंदर ही। नेक्स्ट चलिए आयत नंबर 7। भला मुशरिकों के लिए अल्लाह और उसके रसूल के नज़दीक कौन अहद क्यों कोई अहद क्यों कर हो सकता है? यानी कि मुशरिकों के दरमियान और अल्लाह और उसके रसूल के दरमियान क्यों अहद हो सकता है? ये तो एक टाइम लिमिट दी गई है, सिवाय उन लोगों के जिनसे तुमने मस्जिद हराम के करीब अहद लिया था, फिर जब तक वो तुम्हारे साथ सीधे रहें तुम भी उनके साथ सीधे रहो। और बेशक अल्लाह मुत्तकियों को पसंद करता है, वो जो नेकी में जल्दी करते हैं और वो जो गुनाह के काम जल्दी छोड़ते हैं वो मुत्तकियों की सिफत में शामिल हो जाते हैं, परहेजगार बन जाते हैं और अल्लाह उनको पसंद करता है। मैंने कल एक बात जिक्र की थी कि जो मोमिन होता है जब उसी को गलती हो जाती है तो वो उस गुनाह को अपने ऊपर पहाड़ की तरह समझता है कि ये मुझसे क्या हो गया, और जो फाजिर है, जो गुनाह का इर्तकाब करने वाला, जब उससे को गलती हो जाती है तो वो उस गलती को, उस गुनाह को नाक पे बैठी मक्खी की तरह लेता है, अच्छा कोई बात नहीं हो गया तो हो गया। लेकिन इंसान जब सीधा रहेगा तो उसके बाकी सारे मामला जो है वो सीधे रहेंगे और अल्लाह जो है फिर ऐसे मामला करने वालों को पसंद करता है, मुत्तकियों को जो है वो पसंद करता है। नेक्स्ट चलिए जी आयत नंबर 8 की तरफ। किस तरह मुशरिकों से अहद कर सकता, किस तरह मुशरिकों से अहद रह सकता है जबकि उनका हाल ये है कि अगर वो गलबा, तुम पर गलबा पाएं तो वो तुम्हारे मामले में रिश्तेदारी का लिहाज करेंगे ना किसी अहद का, और वो अपने मुँह जुबान से तुम्हें खुश करते हैं और उनके दिल इनकार करते हैं और उनमें से अक्सर नाफरमान हैं। यानी कि उनसे अहद कैसे रह सकता है अगर जिनसे अहद किया गया उनको ज़रा बराबर भी जो है वो हिम्मत मिल गई, ज़रा बराबर कहीं से मदद मिल गई, तो ये जल्दी नहीं करेंगे तुम्हारे साथ जो अहद किया है उसको तोड़ने में, और किसी रिश्तेदारी में ये आकर तुम्हें कत्ल कर देंगे। ठीक है, इनके साथ अहद ज़्यादा देर रखने की वजह यहाँ पर यह भी बताई गई है, ज़्यादा देर ना रखने की। उन्होंने अल्लाह की आयात को थोड़ी सी कीमत पर बेचा, फिर लोगों को उसके रास्ते से रोका, बेशक बुरा है वो जो करते हैं। यानी कि अल्लाह की आयात को अपनी पसंद से जो है लोगों में कह लें कि उसकी फहम, उसकी तफसीर की, या कह लें उसको अपनी पसंद के अकॉर्डिंग ढाला। और जैसे वो एक बाबा है ना बड़े मशहूर के, वो 1,00,000 रुपया लेते हैं और पता नहीं 1 महीने की नमाज़ें पढ़ देते हैं। इस तरीके की चीज़ें कि जी 1,00,000 रुपया दें तो जी 1 महीने की हम आपकी नमाजें पढ़ देंगे, महबूब कदमों में, मियां बीवी के दरमियान में फलां चीज़ तोड़वाई, रिश्ता तोड़वाया जाएगा। तो इस तरीके की जो स्कीमें होती हैं थोड़ी कीमत के बदले, थोड़ी कीमत क्यों कहा गया फिर, ज़्यादा क्यों नहीं, थोड़ी कीमत का मतलब है कि दुनिया का सामान जो है वह थोड़ा है, दुनिया का जो माल है वह थोड़ा है, इस थोड़ा यानी कि कम, जल्दी ख़त्म होने वाली है ना दुनिया, तो उस सामान के बदले, दुनिया के सामान के बदले तुम अल्लाह की आयात को बेचते। अल्लाह ने कब कहा कि एक इंसान दूसरे इंसान की नमाज पढ़ सकता है? ऐसा होता तो मैं कहती हूँ बीवियां जो है एक इंसान दूसरे इंसान की अगर नमाज पढ़ सकता, बीवियां तो शोहरों की नमाजें पढ़ पढ़ के थक जाती। शोहर तो आज भी ये बात कहते हैं, मतलब मुझे तो हमेशा ये सुनने को मिलता है कि काश अगर एक इंसान दूसरे इंसान की नमाज पढ़ सकता ना तो मेरी सारी नमाजें मैंने तुमसे पढ़ानी थी। मैं कहती हूँ शुक्र है अल्लाह ताला ने ये हुक्म नहीं दिया, हर किसी ने अपना अपना अमल खुद करना है, कोई किसी का अमल नहीं करेगा या कोई किसी के बदअमली का बोझ नहीं उठाएगा। तो अगर ऐसा होता कि एक दूसरे की नमाजें पढ़ी जा सकती होती तो हम तो मर ही जाते नमाजें पढ़ पढ़ के, ठीक है दूसरों की। तो यहाँ पे क्या बात बताई गई है कि अल्लाह की आयात को थोड़ी कीमत पर मत बेचो, थोड़े फायदे के लिए मत बेचो। ठीक है,
नेक्स्ट है जी आयत नंबर 10। वो किसी मोमिन के मामले में शिदारी का लिहाज करते ना किसी अहद का, और वही लोग हद से गुजरने वाले हैं, फिर अगर वो तौबा कर लें और नमाज कायम करें और जकात दें तो वो दीन में तुम्हारे भाई हैं, और हम अपनी निशानी उन लोगों के लिए तफसील से बयान करते हैं जो इल्म रखते हैं, और अगर वो अपने हद के बाद अपनी किस्मों को तोड़ डालें और तुम्हारे दीन में तान करें तो कुफर उनके सरदम तो कुफर के उन सरदारों से जंग करो, बेशक उनकी किस्मों का कोई एतबार नहीं, शायद कि वो बाज आ जाए। क्या तुम उन लोगों से नहीं डरोगे लड़ोगे जिन्होंने अपनी किस्में तोड़ डाली और रसूल को मक्का से निकालने का इरादा किया और उन्होंने और उन्होंने पहले पहल तुमसे लड़ाई शुरू की? क्या तुम उनसे डरते हो? हालांकि अल्लाह ही ज्यादा हकदार है कि तुम उससे डरो अगर तुम मोमिन हो जो अल्लाह के खिलाफ रसूल के खिलाफ बात करते हैं। हम उनसे डर के क्यों बैठ जाते हैं कि अच्छा किसी ने जो है अगर किसी को आपने नमाज के बारे में कहा कि आप नमाज पढ़ना शुरू करें तो आप कहते हैं पढ़नी होगी तो हम पढ़ लेंगे, हम किस तरह डर जाते हैं उससे कि अच्छा वो फलां ने ऐसी बात कर दी मेरी तो इंसल्ट होगी पूरी महफिल में। इसमें डरने वाली कौन सी बात है? आपने तो अल्लाह रसूल की बात की, डरना तो उसे चाहिए जिसने अल्लाह रसूल के खिलाफ बात की है। किसी को ये बात कह दी जाए कि जी आपके जो है आपका सतर जो है वो इस तरह इस वक्त पूरा नहीं है, यानी कि जैसे मैंने आपको बात की ना कि मर्द का सतर क्या है नमाज में, कमर से घुटने तक, औरत का सतर क्या आ जाता है, सिर्फ चेहरा और हाथ नजर आ सकते हैं, बाकी सारा उसका सतर में आता है, हाथ पांव ठीक है वो नजर आ सकते हैं, बाकी सारा उसका सतर में आता है, और उसका तो जो ट्राउजर है जो पजामा है वो भी जो उसके टखने हैं उससे नीचे हो और मर्द का टखनों से ऊपर हो। अगर किसी को इतना बता दिया जाए ना कि तुमने टाइट्स पहने हुए हैं, तंग लिबास पहना, तंग लिबास में नमाज नहीं होती, तो वह कहते मेरा लिबास है ना, मेरा दिल करे मैं जैसे मर्जी पहनूं, नमाज अल्लाह ने कबूल करनी है ना, आपने तो कबूल नहीं करनी, तो डरना तो उसे चाहिए। डर हम जाते हैं कि मेरी बेइज्जती हो गई है, मैंने तो फलां को कहा तो उसने मुझे इस तरीके से आगे आंसर कर दिया, मैं आज के बाद ही बताऊंगी। नहीं, आप बताएंगे, आप इस्लाह करेंगे, नेकी का हुक्म देंगे, बुराई से रोकेंगे, यही इस उम्मत का काम है। इस उम्मत का और कोई काम नहीं है, इस उम्मत ने यही काम करना, नेकी का हुक्म देना है, अमर बिल मारूफ करना है और नहीं अनिल मुनकर करना ही करना है। चले जी डरना तो उनको चाहिए। आयत नंबर है हमारे पास 14, उनसे खूब लड़ाई करो। यहाँ पे जंग की बात है ठीक है, लड़ने नहीं चले जाना किसी, यहाँ पे जंग की बात आ रही है। उनसे खूब लड़ाई करो, अल्लाह उन्हें तुम्हारे हाथों में अजाब में डालेगा और उन्हें रुस्वा करेगा और तुम्हें उन पर फतह देगा और मोमिनों के सीनों को शिफा यानी कि ठंडक बख्शेगा और वो उनके दिलों में गुस्सा उनके दिलों का गुस्सा दूर करेगा और अल्लाह जिस पर चाहे तवज्जो फरमाता, अल्लाह खूब जानता है और जानने वाला खूब हिकमत वाला है। क्या तुमने ये समझ रखा है कि तुम्हें यूं ही छोड़ दिया जाएगा, जबकि अभी अल्लाह ने उन तुम में से उन लोगों को नहीं छांटा जिन्होंने जिहाद किया और अल्लाह उसके रसूल और मोमिनों के सिवा किसी को दिली दोस्त नहीं बनाया, और तुम जो अमल करते अल्लाह उसको खूब खबर रखता है। मुश्रिकीन इस लायक नहीं कि वो अल्लाह की मस्जिद हरम आबाद करें। यहाँ पे मस्जिदों से मुराद मस्जिद हरम है ठीक है, बैतुल्लाह, जबकि वो अपने आप पर कुफर की गवाही दे रहे हैं। खुद वो कह रहे हैं कि हमारे बुत हैं, बुतों की हम पूजा करते हैं और जी बुत हमें सब कुछ देते हैं, रिस्क देते हैं, माल देते हैं, और वो अल्लाह की मस्जिद कैसे बात कर सकते हैं ठीक है। उन्हीं लोगों के सब अमाल बर्बाद हो गए और वो हमेशा दोजख में रहेंगे। अल्लाह की मस्जिद तो सिर्फ वो आबाद करते हैं जो अल्लाह और यौम आखिर पर ईमान लाया और उसने नमाज कायम की और ज़कात दी और अल्लाह के सिवा किससे नहीं डरा, लिहाजा उम्मीद है कि यही लोग हदायत याफ्ता लोगों में से होंगे। अपनी करीबी मस्जिद को विजिट करें, वीकेंड पे प्लान रखें, अपने करीबी मस्जिदों को विजिट करें। जिन मस्जिदों में औरतों का जाना मना है वहां पे मत जाइए। कुछ मस्जिदें ऐसी हैं जहां पे औरतों का इंतजाम अलग से होता है, उन सेक्शंस का विजिट करें, और मर्दों वाले सेक्शन का विजिट अपने हस्बैंड को कहें। वहां पे जाके सफों की हालत देखें, वहां पे जाके जो कुरान पढ़े उनकी हालत देखें, जो रेल पड़ी है, जो कुरान पढ़े हैं, जहां पे जो कवर किए हुए शेल्फ उनका हाल देखें, उन कैबिनेट्स का हाल देखें, तो आपको इल्म होगा किस वक्त मस्जिदों की हालत क्या है। और अगर ऐसी हालत पाएं, खस्ता हालत पाएं, तो वो जो सफ़े हैं वो घर ले आए, उन सफ़ों को धोएं। एक हमारे जानने वालों में जानने वाले बनी किसी का किस्सा ही था, उसको बता रहा था कि एक औरत थी, वो काफ़ी अमीर घराने से ताल्लुक़ रखती थी, तो वो अल्लाह ने उसको हिदायत दी, वो दीन की तरफ आई, और उसने क्या किया कि अपना माल इस राह में लगाया कि वो किसी भी वीकेंड पे करीबी मस्जिदें जो भी उसके करीबी होती थी विजिट करती थी, अपने नौकरों गुलामों को जो भेजती थी वहाँ पे, सारी जो थी ना वहाँ की सफ़ें और वो दरियाँ वगैरह जो होती हैं वो मंगवा लेती थी, फिर उनको नौकर चाकर उसके पास माशाल्लाह काफ़ी थे तो वो सब उसको मिलकर धोते थे। धोने के बाद जो चादरें थी, जो सफ़े थी, जो सफ़ों के ऊपर बिछाई जाती, जो जायनमाजें थी, जो कुरान के गलाफ थे, वो सब धोए जाते थे, फिर धो के चढ़ाए जाते थे, फिर कुरानों को वो तरतीब से जा कर रखी आती थी और कुरान यानी कि सफाई वगैरह शेल्फों की करती थी, जो भी वो सारा काम काज था वो करती थी।
तो इस तरीके से जो है मस्जिदों को विजिट करें कि हमारी मस्जिदें कहीं वीरान तो नहीं, हमारी मस्जिदें कहीं गंदी तो नहीं है, उनमें सफाई सुथराई है कि नहीं है। अपने टारगेट लिस्ट में ये रखिए, आपके बच्चे बड़े हो रहे हैं, बच्चों को भेजिए या देख कर आओ कि मस्जिद में जायनमाजें गंदी हैं। अगर गंदी है तो घर ले आओ, मैं मशीन लगाऊंगी वीकेंड पे, धो के सारी मस्जिद सुखा के जायनमाजें वहां पे लगा दें। अगर मस्जिदों में जायनमाजें फटी हुई हैं तो नई जायनमाजें, जिन्होंने सदका करना है, नई जायनमाजें खरीद कर अल्लाह की राह में उनको वक्फ कर दे। जो स्टूडेंट वहां पे पढ़ रहे हैं उन स्टूडेंट्स के लिए आप उनके लिए वक्फ कर दे, उन तालिबे इन के लिए। कुरान पाक वहां पे मौजूद नहीं है, कुरान पाक वहां पे नए खरीद के जो है वहां पे रखिए। अल्लाह की राह में सदका खैरात करते रहना चाहिए, तो ये तो बेहतरीन मौका है। अगर आपने ये सोचा कि मेरी मेरी वालदा या मेरा वालिद इस दुनिया से जा चुके हैं और मैंने उनके लिए सदका करना, सदका तो बेहतर ही है ना कि हम उनके लिए सदका करें, तो आप कुरान पाक उनके नाम से खरीदें, जायनमाजें उनके नाम से खरीदें, सफ़े उनके नाम से खरीदें, चादरें उनके नाम से खरीदें। खरीदने के बाद मस्जिदों में रख दी जाए, जितने लोग उस पर नमाज पढ़ेंगे, जितने लोग कुरान पढ़ेंगे, सवाब मैयत को ही जाएगा जिसके लिए वो सदका जारिया बना। सदका आम सदका और सदका जारिया किसको कहते हैं? मौत की, मौत के बाद जो सदका काम आता रहे इस दुनिया से जाने के बाद भी। दरख्त लगवा दिया, मस्जिद में पानी की जो टैंकियां वो लगवा दी, एसी लगवा दिया, कोई पंखा लगवा दिया किसी मैयत के नाम पे। देखें हमारी मस्जिदों का क्या हाल है, हमारे घरों में स्पीकर सिस्टम, डेस्क सिस्टम इस कदर ऑर्गेनाइज है, हमारे सारे इलेक्ट्रॉनिक्स। और मस्जिदों के बारे में हम क्या कहते हैं, इस स्पीकर से मौलवी की आवाज देखिए कैसी आती है। तो आपने लेके दिया था स्पीकर उस मस्जिद को, मस्जिद में तो कोई इतने पैसे भी नहीं देता कि जाके उस मस्जिद के इमाम से उसकी तनख्वाह पूछ लीजिए उसकी तनख्वाह कितनी है। स्पीकर तो दूर की बात है, कोई स्पीकर सिस्टम वहां पे सेट करवा दे ताकि अजान की आवाज खूबसूरत तरीके से जो है घरों में जाए। तो अल्लाह की मस्जिदों को आबाद कौन करता है? जो अल्लाह और योम आखरत पर ईमान लाया और उसने नमाज कायम की और ज़कात दी और अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरा। लिहाजा उम्मीद है कि यही लोग हिदायत याफ्ता लोगों में से हैं। अल्लाह के सिवा किससे मत डरें। अल्लाह ताला क्या कहते हैं, तुम लोगों से ऐसे डरते हो जैसे तुम्हें मुझसे डरना चाहिए, तो मुझसे भी ज्यादा लोगों से डरते हो। फलां मेरे बारे में ये ना कह दे मैं जल्दी जल्दी ये काम कर लेती हूँ। किसी को खुश करने के लिए जितने भी काम कर लें कोई खुश नहीं होगा, अल्लाह को राजी करें। नेक्स्ट आयत नंबर 19, क्या तुमने हाजियों को पानी पिलाना और मस्जिद हराम को बात करना उस शख्स के माल के मदद करार दे रखा है जो अल्लाह और यौम आखिर पर ईमान लाया और उसने अल्लाह की राह में जिहाद किया? अल्लाह के नज़दीक ये बराबर नहीं हो सकते और अल्लाह ज़ालिम को हिदायत नहीं दिया करते। बेसिकली अब आप ये देखें कि ये जो कुफारे मक्का थे ना, इन्होंने ये काम किया था कि ये हाजियों को पानी पिलाते थे और मस्जिद हराम की साफ सफाई वगैरह में लगे रहते थे। इनको ये बात कही गई है कि तुम्हारे अमाल उनसे ज़्यादा नहीं हो सकते कि जो अल्लाह पर यौम आखिर पर ईमान लाया, उससे ज़्यादा तो तुम नहीं हो सकते। अल्लाह पर ईमान लाओ, यौम आखिर पर ईमान लाओ, अल्लाह की राह में जिहाद करो और अल्लाह की मस्जिदों को आबाद करो, फिर उसके बाद आता है ये काम, ठीक है। और जो लोग ईमान लाए और उन्हें हिजरत की और अल्लाह की राह में अपने अम्वाल अपनी जानों से जिहाद किया, अल्लाह के यहाँ उनका दर्जा बहुत बड़ा है और वही मुराद पाने वाले हैं, यानी कि उनकी ही जो है मुरादें पूरी होंगी। नेक्स्ट है जी आयत नंबर 21, युबश्शिरुहुम रब्बुहुम बिरहमतिन मिन्हु वरिद्वानिन वजन्नातिन लहुम फीहा नईमुन मुकीम। उनका रब उन्हें अपनी तरफ से रहमत और रजामंदी और ऐसे बागों की खुशखबरी सुनाता है जिनमें उनके लिए हमेशा रहने वाली नियमतें होंगी और वो उनमें हमेशा रहेंगे अबद तक। बेशक अल्लाह के यहाँ बहुत बड़ा अजर है। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अगर तुम्हारे बाप और भाई ईमान पर कुफर को पसंद करें तो तुम हरगिज उन्हें दोस्त ना बनाओ, यानी कि बाप और भाई ये बात कहें कि तुम कुफर करो तो तुम उनको हरगिज पसंद ना करो, और तुम में से उनको कोई दोस्त जो उनको दोस्त बनाएंगे तो वही लोग जालिम हैं। आपका बाप जो है काफिर है, जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जो बाप थे आज़र वो काफिर थे, उनको छोड़ने का हुक्म आया। भाई काफिर है, उसकी बात नहीं मानी जाएगी क्योंकि उसको दोस्त ना बनाया जाएगा क्योंकि वो जालिम लोग हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है उस जात की जिसके हाथ में मेरी जान है, तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक मैं उसको उसके वालिद से, उसकी औलाद से और तमाम लोगों से ज्यादा महबूब ना हो जाऊं। बातचीत चल रही है, घर में गैदरिंग हुई है, वीकेंड पर सब लोग इकट्ठे हुए हैं, नमाज का टाइम हो गया। भाई ने बोला कि अच्छा कुछ देर बैठ जाओ, बहन ने बोला अच्छा कुछ देर बैठ जाओ ना पढ़ लेते नमाज, करते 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 नमाज लेट होगी, अच्छा कोई बात नहीं ताखिर होगी कज़ा पढ़ लेंगे। नहीं, ये हदीस का मतलब यहाँ पे क्या है, हर रिश्ते से बढ़कर अल्लाह और उसके रसूल की बात होगी। नमाज के लिए अव्वल वक्त में उठे, कोशिश करें अव्वल वक्त में उठे, दरमियाने वक्त में भी उठ जाए लेकिन आखिरी वक्त में तो मत उठे ना जब नमाज का टाइम फौत होने वाला हो। अव्वल वक्त में उठे नमाज पढ़ने के लिए। दोस्त कह रही है कि अच्छा नमाज पढ़ ही लेंगे, अच्छा चलो
कुरान पढ़ लेंगे अब ये कर लेते, नहीं, अपने कामों को पहले रखें, अल्लाह के और रसूल के जितने भी काम हैं जो अल्लाह तआला ने गाइड किए उनको पहले रखें। और ऐ नबी कह दीजिए, अगर तुम्हारे बाप और बेटे और भाई और बीवियाँ और तुम्हारा कुंबा कबीला और जो माल तुमने कमाया और जो वो तजारत जिसके मंदा पड़ने का तुम्हें डर है और मकानात जिन्हें तुम पसंद करते हो, ये सब तुम्हें अल्लाह और उसके रसूल और उसकी राह में जहाद से ज़्यादा अजीज है, तो इंतज़ार करो यहाँ तक कि अल्लाह अपना हुक्म भेज दे, और अल्लाह नाफरमान लोगों को हिदायत नहीं देता। नेक्स्ट है जी हमारे पास आयत नंबर 25, यकीनन अल्लाह ने बहुत से मौके पर तुम्हारी मदद की और हुनैन के दिन भी। अच्छा, यहाँ पे ना गज़वा हुनैन की बात आएगी, मैं इसका पस मंज़र पहले बता दूँ और बाद में मैं इसका बताती हूँ आपको, आयत पढ़ती हूँ। पस मंज़र में ऐसा है कि हुनैन मक्का और तवाइफ के दरमियान एक वादी थी, ठीक है, मक्का और तवाइफ, तवाइफ के दरमियान में एक वादी का नाम है हुनैन। यहाँ हवाजन और एक और कौम है तकीफ, ठीक है, हवाजन और तकीफ कबाइल, दो कबाइल रहते थे। ये तीर अंदाजी में बहुत ज़्यादा मशहूर थे, यानी कि एक्सपर्ट थे, स्किल्स इनकी कैसे थी, एक्सपर्ट लेवल की स्किल्स थी। इंसान के अंदर अगर कोई स्किल हो, अगर इंसान उस पर काम ना करे उस स्किल के ऊपर, ये बात जान लीजिए, आपके अंदर स्किल है, आप एक स्पीकर हैं, ठीक है, या आपके आप किसी किस्म की कंटेंट राइटिंग जानते हैं, आप किसी किस्म का कोई स्किल है आपके पास, अगर एक इंसान अपने स्किल पे काम नहीं करता तो वो बाद में डिप्रेशन का शिकार होना शुरू हो जाता है। क्योंकि जब हम सुस्ती करते हैं, और अल्लाह ने जो एक हमें नेमत दी है, आपकी राइटिंग अच्छी है, ठीक है, अल्लाह ने एक आपको नेमत दी, हमने उस पर काम ना किया, हमने उसको उसको एलैबोरेट ना किया अपनी जिंदगियों में, उसको आगे तक लेकर ना गए, तो आहिस्ता आहिस्ता इंसान के अंदर जो है वो गम आना शुरू हो जाता है, डिप्रेशन आना शुरू हो जाता है, और उस नेमत से उसकी पूछ भी होगी कि ये नेमत जो है मैंने तुम्हें दी और तुमने उसका इस्तेमाल ही ना किया लोगों को फ़ायदा पहुँचाने के लिए, ठीक है। तो ये जो हवाजन और तकीफ के कबाइल के लोग थे, ये तीरंदाजी में बहुत मशहूर थे, ये मुसलमानों के खिलाफ लड़ने की तैयारी कर रहे थे, ठीक है, और इसका इल्म रसूलुल्लाह सल्लम को हो गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12,000 मुसलमानों का लश्कर लेकर हुनैन जंग के लिए तशरीफ ले गए। ये वाकया पेश आया था फतह मक्का के 18 या 19 दिन के बाद शवाल में। हम सबको पता है कि फतह मक्का रमज़ान में हुई थी, और 18 या 19 दिन के बाद शवाल में रसूलुल्लाह सल्लम 12,000 मुसलमानों का लश्कर लेकर गए। मुसलमानों को अपनी ज़्यादा तादाद की वजह से फ़ख्र हो गया, कितने लोग थे, 12,000 थे, उनको ज़रा थोड़ा अपने पे फ़ख्र हुआ कि वाह वाह वाह, गज़वे बदर में तो हम 313 थे और अब जो है वो हम 12,000 हैं। अब वो जो अदा थी, वो फ़ख्र करना, वो तकबर करना अल्लाह को पसंद ना आया, और उन कबाइल के अंदर चूँकि तीर अंदाज बहुत ज़्यादा थे, वो गलबा पा गए, और यकीन माने मुसलमानों को इस कदर ज़ख्म मिले कि 12,000 में से सिर्फ 100 मुसलमान बाकी बचे। 100 मुसलमान, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आवाज़ें देना शुरू कर दी कि मेरी तरफ आओ, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, मेरी तरफ आओ, लेकिन कोई रसूल की बात ना सुन रहा था क्योंकि अफरा तफरी का उस वक़्त आलम हो गया। हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु जो रसूल सल्लम के चचा थे, उन्होंने ऊँची आवाज़ दी, क्योंकि उनकी आवाज़ बहुत ज़्यादा बुलंद थी, ठीक है, उन्होंने ऊँची आवाज़ दी, तो कुछ मुसलमान जो थे वो कह लें कि रसूल के पास आए, जमा हुए, फिर अल्लाह ताला ने जो है रसूल ने उनको गाइड किया, अल्लाह ताला ने उनको फतह दी, और 100 मुसलमान इन पे गालिब आ गए, इन तीरंदाजों के ऊपर, और फिर इनके जो 6,000 काफिरों के जो लोग थे उनको कैदी बनाया गया। ये बात याद रखें, कम तादाद ज्यादा तादाद पे गालिब आती है, कम तादाद ज्यादा तादाद पे गालिब आती है, और अगर अल्लाह ने आपको किसी नेमत से नवाज दिया तो उस पे फख्र और इतराया नहीं जाएगा, बल्कि अल्लाह का जो है वो शुक्र अदा किया जाएगा। तो गज़वा हुनैन हुई थी, अब ये मैंने पूरा पस मंज़र जो है वो आप लोगों के साथ शेयर कर दिया है। अब आयत नंबर 25 से हम इस आयत को रीड करते हैं ताकि इसकी जो है वो मज़ीद समझ आ जाए। यकीनन अल्लाह ने बहुत से मौक़े पर तुम्हारी मदद की है और हुनैन के दिन भी, जबकि तुम्हारी कसरत ने तुम्हें खुशफहमी में डाल दिया है, जबकि तुम्हारी कसरत ने तुम्हें खुशफहमी में डाल दिया था तो वो तुम्हारे कुछ भी काम ना आई, और ज़मीन फरागत के बावजूद तुम पर तंग हो गई, फिर तुम पीठ फेर कर पलटे, फिर अल्लाह ने अपने रसूल पर और मोमिनों पर अपनी तस्कीन नाजिल की, और उसने ऐसे लश्कर भेजे जो तुमने नहीं देखे, और जिन काफिर लोगों ने कुफर किया उन्हें अजाब दिया, और काफिरों की यही सज़ा है, ठीक है जी।
तो ये ज़रा थोड़ा सा पस मंज़र था और गज़वा हुनैन का मौका था, इसको अलहम्दुलिल्लाह आप लोगों को समझ आ चुकी होगी। नेक्स्ट चलते हैं आयत नंबर 27 में। फिर उसके बाद अल्लाह जिस पर चाहेगा तवज्जो फरमाएगा, और अल्लाह बहुत बख्शने वाला निहायत रहम करने वाला है। ए ईमान वालों, मुशरिक तो हैं ही पलीद, लिहाजा वो इस बरस के बाद मस्जिद हराम के करीब ना आने पाए, और अगर तुम्हें तंग दस्ती का खौफ है तो अगर अल्लाह चाहेगा तो तुम्हें अपने फजल से गनी कर देगा, बेशक अल्लाह सब कुछ जानने वाला खूब हिकमत वाला है। उन लोगों से लड़ो जो अल्लाह पर यौम आखिर पर ईमान नहीं लाते और इस चीज़ को हराम नहीं ठहराते जिसे अल्लाह ने और उसके रसूल ने हराम ठहराया, और दीन हक को कबूल नहीं करते, और जो और वो जो अहले किताब में से है उनसे लड़ो यहाँ तक कि वो जलील होकर अपने हाथ से जिजिया दें। जिजिया बेसिकली टैक्स होता है, ठीक है, इनसे टैक्स लिया जाएगा। फिर और यहूदियों ने कहा उज़ैर अल्लाह का बेटा है, नाऊज़ बिल्लाह, हज़रत उज़ैर के बारे में इन्होंने बात की कि ये अल्लाह का बेटा है, और ईसाइयों ने कहा ईसा अलैहि सलाम नाऊज़ बिल्लाह अल्लाह का बेटा है। ये उनके मुंह की बातें हैं, ये उन काफिरों की बात है, उन काफिरों की बात की रीस करते हैं जो उनसे पहले गुजरे, अल्लाह उन्हें हलाक करेगा, ये कहाँ बहके फिरते हैं। उन्होंने अल्लाह को छोड़कर अपने उलमा और दरवेशों को अपना रब बना लिया। अपने उलमा और दरवेशों का रब कैसे बनाया? उलमा ने जिसको हलाल हराम कहा इन्होंने वो मानना शुरू कर दिया, ठीक है। और मसीह अपने मरियम को भी, हालांकि उन्हें यही हुक्म दिया गया था कि वो सिर्फ एक माबूद अल्लाह की इबादत करें जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, और वो उससे वो शिर्क से पाक हैं जो वो करते हैं। वो चाहते हैं कि अल्लाह के नूर को अपने मुंह से बुझा दें, और अल्लाह अपने नूर को पूरा करके रहता है ख्वाह काफिरों को बुरा ही लगे। वही अल्लाह जिसने अपने रसूल को हिदायत और दीन हक के साथ भेजा। हिदायत इल्म नाफिया, और दीन हक का मतलब अमल सालिह है, यानी कि इल्म नाफिया कुरान का इल्म दिया, हदीस का इल्म दिया, और फिर अमल करके भी रसूलुल्लाह सल्लम ने जो है वो दिखाया ताकि उन सब दिनों पर गालिब करें, ख्वा मुशरिकीन को बुरा ही लगे। तो जिसको बुरा लगता है बुरा लगता रहे, अगर मैंने पर्दा करना शुरू कर दिया तो मैंने पर्दा करना शुरू कर दिया, बुरा लगता है तो लगता रहे, उसका मसला है ना। जिसने अभी अमल नहीं शुरू किया उसको अल्लाह से डरना चाहिए, मैं क्यों अल्लाह से डरूं। ए ईमान वालों, बेशक अक्सर उलमा और दरवेश लोगों का माल नाहक ही खाते। उलमा यहूदे उलमा और दरवेश, यहाँ पे मैं बताती हूँ अरबी वाली साइड से, याजी अमन इन्ना कसीर मिल अहबार, अहबार है उलमा यहूद और रोहबान कहते हैं उलमा नसारा, ठीक है। ये लोगों का माल नहक ही खाते हैं, और वो लोगों को अल्लाह के रास्ते से रोकते हैं, और जो लोग सोना और चांदी जमा करते हैं और अल्लाह उसे अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते तो आप उन्हें दर्दनाक अजाब की खबर सुना दें। जिस दिन वो माल दोजख की आग में तपाया जाएगा, फिर उससे उनके माथों, उनके पहलू और उनके पीठों को दागा जाएगा, और कहा जाएगा ये वो माल है जो तुमने अपने लिए जमा किया था, लिहाजा अब उसका मजा चखो जो तुम जमा करते रहे थे। बेशक अल्लाह के नज़दीक महीनों की गिनती 12 महीने ही है। अल्लाह की किताब में जिस दिन से उसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया उसमें से 4 महीने हुरमत वाले हैं, यही सीधा दिन है, चुनाचा तुम इन महीनों में अपने आप पर जुल्म मत करो। 4 महीने ज़िलक़ादा, ज़िलहज्जा, मुहर्रम, रजब, और तमाम मुशरिकीन से लड़ो जैसे वो तुम सबसे लड़ते हैं, और जान लो कि बेशक अल्लाह मुत्तकियों के साथ है। नेक्स्ट आ जाइए जी आयत नंबर 37 में। बेशक किसी महीने को आगे पीछे कर देना कुफर में जाती है, इसकी वजह से काफिर गुमराह किए जाते हैं। वो एक साल उसे हलाल कर लेते हैं और दूसरे साल उसे हराम कर देते हैं ताकि महीनों की गिनती पूरी करें जो अल्लाह ने हराम ठहराए हैं, फिर वो हलाल ठहरा लें जिससे अल्लाह ने हराम ठहराया, उनके बुरे अमाल उन्हें भले दिखाई देते हैं, और अल्लाह काफिरों को हिदायत नहीं देता। काफिरों ने अब ये काम शुरू किया कि इन्होंने ना एक साल जंग करना अपने पर हलाल कर ली कि ज़िलक़ादा, ज़िलहज्जा, मुहर्रम और रजब में हम करेंगे जंग करेंगे, लड़ाई झगड़ा करेंगे, और एक साल उन्होंने कहा हम नहीं करेंगे। अपने हिसाब से इन्होंने इन चीज़ों को चेंज किया, ठीक है। आपको पता है ना कि ये जो हुरमत वाले महीने में इसमें लड़ाई झगड़े की इजाज़त नहीं है, तो कोशिश करें कि जिन रिश्तों के साथ लड़ाई झगड़े चल रहे हैं सुलह रहमी करें। आगे हुरमत वाले महीने आ भी रहे, अभी रजब तो गुजर के गया है ना, इन महीनों में मना किया गया लड़ाई झगड़े से, आपसी ताल्लुकात को भी दुरुस्त रखा जाएगा, लड़ाई झगड़े इन सब चीज़ों से मना किया गया है, सब्र से काम लें, छोटी छोटी बात पे जिन दो रिश्तों में झगड़ा हो रहा है उनमें सुलह करवाएं। इन महीनों में ना हुरमत है लड़ाई झगड़ने से, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं जी आयत नंबर 38। ईमान वालों, तुम्हें क्या हो गया जब तुमसे कहा जाता है कि अल्लाह की राह में निकलो तो तुम जमीन पर ढेर हो जाते हो? क्या तुम आखिरत को छोड़कर दुनिया की जिंदगी में रिज गए हो? चाचा दुनिया की जिंदगी का फायदा तो आखिरत के मुकाबले में बहुत हकीर है। अब यहाँ से एक और गजवा स्टार्ट होने जा रहा है। गजवा बदर हमने पढ़ा, गजवा अहद हमने पढ़ा, गजवा अहद हमने थोड़ा बहुत पढ़ा था, थोड़ा बहुत चर्चा था उसका, जब शिकस्त हुई थी ना इनको, इन्होंने अपने मोर्चे छोड़े थे। गजवा हुनैन अभी पढ़ा, अब है जी गजवा तबूक। अल्लाह ताला हमें मौका दे सीरा पढ़ने का, सीरतुल नबी, तो उसमें सारे गजवात आएंगे, तो उसमें तो गजवात हम डिटेल से पढ़ेंगे, इसलिए मैं यहाँ पे इसका थोड़ा थोड़ा पस मंजर दे रही हूँ। गजवा तबूक बेसिकली शाम का एक बादशाह था जिसका नाम हरकल था। शाम के बादशाह हरकल के बारे में आता है कि इतला मिली के रसूलुल्लाह सल्लम के खिलाफ ना वो लड़ाई की तैयारी कर रहा है, तो
तो शवाल 9 हिजरी का ये वाकया है, जब हुक्म आया जंग का उसके खिलाफ, शदीद गर्मी थी, मुसलमानों को जो है वो निकलने का कहा गया था, फसलें पकी पड़ी थी, गंदम आपको पता है शदीद गर्मी किस तरह पकी होती है ना, जो लोग खेती बाड़ी जानते हैं उनको बहुत अच्छे से आइडिया हो चुका होगा कि जब शदीद गर्मी होती है और काश्तकारी स्टार्ट होनी होती है उसकी गंदम की, तो गंदम पकी होती है। इनको कहा गया था कि भोजन हो या हल्के हो, बूढ़े हो या जवान हो, किसी भी हालत में हो, अल्लाह की राह में इस वक्त निकलना होगा ग़ज़वे तबूक के लिए। ठीक है, तो ये जो जंग है, मुसलमान 20 रोज तक शाम के करीब रहे थे, ठीक है, ग़ज़वे तबूक में की बात कर रही हूँ, 20 रोज तक रहे थे, लेकिन जंग हुई नहीं थी, वो वापस चला गया था और मुसलमान जो थे वापस आ गए थे। लेकिन यहाँ से मुसलमानों का निकलना जो है कि अल्लाह का हुक्म आया और कुछ मुसलमान निकले और कुछ मुसलमान नहीं निकले, पीछे रह गए, उन्होंने उनको फिर बस्ती से निकाल दिया गया था, वो फिर 50 दिन तक तौबा करते रहे, उनकी जो तौबा थी वो मौतल कर दी गई थी। तो ये सारा जिक्र जो है सूरह तौबा में आएगा। ग़ज़वे तबूक जो है सूरह तौबा में आती है और वो हिला देने वाली, इसमें जो है बहुत सारे ऐसे हकायक सामने आते हैं कि किस तरह अल्लाह ताला ने इनको कहा, ये नहीं निकले और फिर इनकी तौबा डिले हो गई थी 50 दिन के लिए, इनकी तौबा कबूल नहीं की गई थी। अच्छा जी, नेक्स्ट चलते हैं। 38 मैंने रीड करती थी, 39 से, अगर तुम नहीं निकलोगे तो अल्लाह तुम्हें दर्दनाक सजा अजाब देगा और तुम्हारी जगह किसी और कौम को ले आएगा और तुम उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकोगे और अल्लाह हर चीज़ पर खूब कादिर है। अगर तुम इस नबी की मदद नहीं करोगे तो तहकीक अल्लाह ने उसकी उस वक्त मदद की जब काफिर उसको मक्का से निकाल दिया था, वो दो में दूसरा था, वो जबकि वो दोनों गार में गार सौर में थे। यहाँ पे गार सौर की बात है जहाँ पे रसूलुल्लाह सल्लम जब कुफार से हिजरत करके मदीना जा रहे थे और आपको जान के पीछे ये सब पड़े हुए थे, तो अबू बकर सदीक से साथ में दो में, वहाँ दो में कौन था तीसरा, यानी कि दो कौन थे, अब आप सल्लम और हज़रत बकर सदीक और तीसरा वहाँ पे अल्लाह थे और वो दोनों गार सौर में थे। जब वो नबी अपने साथी बकर से कह रहा था गम ना कर, ला तहज़न, इन्नल्लाह माना, यकीन अल्लाह हमारे साथ है, फिर अल्लाह ने उस पर सगीरत हासिल कर दी और ऐसे लश्करों से उसकी मदद की जिन्हें तुमने देखा नहीं, यानी कि जहाँ पे छुपे थे इन मुशरिकों को नजर ही नहीं आ रहा था कि यहाँ पर रसूल सल्लम है, मतलब बिल्कुल फरिश्तों ने ढांप लिया था, नजर ही नहीं आ रहा था, सामने बैठे हुए थे, फिर अल्लाह ने उन पर सगीरत हासिल कर दी और ऐसे लश्करों से उसकी मदद की जिन्हें तुमने नहीं देखा और उसने काफिलों की बात को पस्त कर दिया और बात तो अल्लाह ही की बुलंद है, अल्लाहु अकबर, और अल्लाह बहुत जबरदस्त खूब हिकमत वाला है, फिर तुम हल्के भी हो। आयत नंबर 41 की मैं जरा यहाँ पे रीडिंग कर दूं, इन फिरू खिफाफम व सिकालन, अब इसकी उर्दू देखिए, तुम हल्के भी निकलो और भोजल भी निकलो और अपने माल और अपनी जान से अल्लाह की राह में जिहाद करो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम इल्म रखते हो, हर हाल में निकलना है, अगर माल गरीबत करीबुल हसूल है और सफ़र हल्का होता तो वो मुनाफिक आपके साथ ज़रूर निकलते, यानी कि अगर माल गरीबत करीब होता, सफ़र बड़ा आसान होता, गर्मी का मौसम ना होता तो ये ज़रूर निकलते, लेकिन उन्हें मुसाफत दूर नज़र आई और अब वो अल्लाह की कस्में खाएंगे और अगर हम ताकत रखते तो तुम्हारे साथ ज़रूर निकलते, वो खुद को हलाक कर रहे हैं और अल्लाह जानता है कि बेशक वो सरासर झूठे हैं। अगर इस वक्त मैं यहाँ पे अल्लाह के दीन का काम नहीं कर रही होती तो कोई और कर रही होती, मैं कहती अच्छा रमज़ान है, मेरा बच्चा छोटा है, मुझे मेरी नींद पूरी नहीं होगी या मेरे बहुत सारे और काम हैं, मैं क्या अब इस वक्त जो है अल्लाह के दीन का काम करूँ, या इस तरह मैं सो जाती, मैं रेस्ट कर लेती, मुझे ना नींद आई है, मैंने सहरी भी जागनी हूँ, मैंने सहरी भी बनाई है, तो मेरी जगह कोई और करवा रहा होता। एक इंसान जब अल्लाह की राह में नहीं निकलता, अल्लाह के दीन का काम नहीं करता, तो अल्लाह किसी और से करवा लेता है। अगर हम यहाँ पे एक जमात की सूरत में जमा हुए हैं, हम सब के सामने, जैसे मैंने पहले भी एक दफ़ा एग्जांपल दी थी कि हम सब के सामने अगर ये फ्लायर आया, हम सब यहाँ पे जमा हुए, तो क्या खुद ही हो गया सब कुछ, हम ऐसे ही आगे उठ के, नहीं, अल्लाह चुन चुन के लेकर आए हैं। अल्लाह के दीन के लिए अगर हम नहीं निकलेंगे, अल्लाह के दीन की शाद के लिए, उसके दीन को समझने के लिए, तो कोई और कौम आ जाएगी। हमें अल्लाह की ज़रूरत है, अल्लाह को हमारी ज़रूरत नहीं है। अल्लाह के सामने तो इस दुनिया की जिंदगी की जो औकात है वो एक मक्खी के पर के बराबर भी नहीं है, इसलिए काफिरों को सब कुछ मिल रहा होता है। अगर अल्लाह के नज़दीक इस दुनिया की वक़्त होती तो काफिरों को कुछ ना मिलता, एक निवाला ना मिलता। ठीक है जी, नेक्स्ट है जी आयत नंबर 43। ऐ नबी, अल्लाह ने आपको माफ़ कर दिया, आपने मुनाफिकीन को रुख्सत क्यों दी, आप रुख्सत ना देते यहाँ तक कि आप पर जाहिर हो जाते सच्चे लोग और आप झूठों को जान लेते। अब ये जो मुनाफिक थे, आते नहीं, सफ़र दूर है, फसलें पकी हुई हैं, हम नहीं जा सकते, तो फिर रसूल सल्लम ने भी उनका उज़र कबूल कर लिया। तो यहाँ पे रसूलुल्लाह सल्लम से बात की जा रही है कि इनको इन मुनाफिकीन को क्यों रुख्सत दी गई, आप इनको रुख्सत ना देते, ये आपके साथ निकलते, आपको पता चल जाता कि ये मुनाफिक है, ये अल्लाह की राह में लड़ते, नमाज से भाग खड़े होते जब सामने ये लश्कर देखते,
ऐ नबी, जो लोग अल्लाह और यौम आखरत पर ईमान रखते हैं वो आपसे रुखसत नहीं मांगते उससे कि वो अपने माल और अपनी जानों के साथ जिहाद करेंगे, वो अल्लाह परहेजगारों को खूब जानता है। आपसे रुखसत तो सिर्फ वो लोग मांगते हैं जो अल्लाह और यौम आखरत पर ईमान नहीं रखते और उनके दिल शक में पड़े हैं, लिहाजा वो अपने शक में पड़े तरद्दुद कर रहे हैं। और अगर वो निकलने का इरादा करते तो उसके लिए कुछ सामान ज़रूर तैयार करते, लेकिन अल्लाह को उनका उठना पसंद ना था, इसलिए उसने उन्हें सुस्त कर दिया और उनसे कह दिया कि बैठे रहने वालों में से हो जाओ। मैं अब कुरान सीख के क्या करूँगी, मैं तो 40 एज मेरी हो गई है, मेरी ना 40 मैं 40 ईयर की हो गई हूँ या मैं 45 की होगी, अब कुरान सीख के क्या करना है, अब मुझे कौन सा उस तरह समझ आएगा जिस तरह यंग जो लड़कियाँ लड़के हैं वो सीखते हैं, अब मैं क्या करूँगी, अब बस जो नमाज रोज़ा आता है वो ही करती रहती हूँ। ये अपने आप को उज़र देना क्या उज़र है? रसूलुल्लाह सल्लम को नबूवत किस उम्र में मिली थी? 40 साल की उम्र में। 40 साल मेच्योरिटी की उम्र की अलामत होती है। 30 ऊपर कोई चली जाए हमारे यहाँ पर तो हम उसको बूढ़ा कहना शुरू कर देते हैं। उम्र के हिसाब से किसी को जज क्यों किया जाए? 40 साल में तो नबियों को नबूवत मिली थी क्योंकि 40 साल की उम्र मेच्योरिटी की उम्र होती है। तो यहाँ पर अगर तुम नहीं उठोगे, किसी किस्म का उज़र लोगे उम्र का, मेरे पास डिवाइस अच्छी नहीं है, मेरे पास मोबाइल अच्छा नहीं है, जब मैं आईफोन प्रो मैक्स ले लूँगी ना तब मैं जो है वहाँ पे अच्छे से कुरान जो है वो उसकी स्पेस मेरे पास होगी, मैं डाउनलोड करूँगी, उसके PDF डाउनलोड करूँगी, मेरे पास लैपटॉप आ जाएगा, मैं ये काम करूँगी, मैं फिर जो है कुरान सीखूँगी। अब तो कुरान इतनी खूबसूरत शक्लों में किताबी फॉर्म में हमारे सामने आ गया, अब भी हमारे लिए सीखना मुश्किल हो जाता है। तो फिर जब तुमने अल्लाह की राह में निकलना पसंद ना किया तो अल्लाह ने तुम्हें सुस्त कर दिया और फिर तुम बैठे रहने वालों में से हो गए। तो जो अल्लाह की राह में नहीं निकलता, जो कुरान नहीं सीखता, उसकी तलावत, उसकी तजवीद, उसकी तफसीर, उसका तर्जमा, उस तफसीर तर्जमा क्योंकि हम आजमी हैं, हमारी ज़ुबान अरबी नहीं है, हमें अरबी सीखनी पड़ती है, उसकी डेप्थ में जाना पड़ता है, उस पर तदब्बुर करना पड़ता है, गौर व फिक्र करना पड़ता है। तो जब ये नहीं सीखेंगे इस किताब को तो फिर बैठे रहने वालों में से हो जाओ, फिर कोई ज़रूरत नहीं अल्लाह को तुम्हारी। और अगर वो मुनाफिक तुम्हारे साथ निकलते भी तो वो तुम्हारे लिए खराबी ही बढ़ाते, यानी कि ये जो मुनाफिक अगर निकल ही जाते तो ये तुम्हारे लिए खराबी ही बढ़ाते और तुम्हारे अंदर फितना खड़ा करने की ख्वाहिश के लिए दौड़ते फिरते रहते और तुम में से बाज़ उनके जासूस है और अल्लाह ज़ालिमों को खूब जानता है। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि हमने ना किसी को इन्वाइट किया होता है कि ना आप आए, हम ना मैं एग्जाम्पल दूंगी दौरा कुरान की क्योंकि आजकल दौरा कुरान ही हमारा चल रहा है, हमने किसी को इनवाइट किया कि चलो ना दौरा कुरान में चलते हैं, किसी घर में दौरा कुरान हो रहा है, ठीक है, मैं फिजिकली बात कर रही हूँ ऑनलाइन ही। अब उसने कहा कि नहीं मैं तो नहीं जा सकती, मेरे तो काम है, मैंने सुबह सुबह नींद पूरी करनी होती, मैं नहीं जा सकती। अब वो नहीं गई, आपको बड़ा मसला पेश आया कि ना मैंने उसको इनवाइट किया था, आपके दिल पर बड़ा गुनाह गुजरा कि नहीं उसने तो मेरी बात ही नहीं सुनी है, वो तो आई नहीं। अब ये बात जान लें कि अगर वो आप जिनके दिल में मुनाफ़त होती है, जो नहीं अल्लाह की राह में निकलना चाहते ये उनकी बात है, अगर वो आपके साथ आ जाती तो मसला पेश होता, नहीं ये कैसे पढ़ा रही है, इसको तो पढ़ाना ही नहीं आता, ये किसकी तफसीर करवा रही है, ये कौन सा तर्जमा जो है वो करवा रही है, ये तर्जमा तो हमने नहीं कभी किया, मेरे पास तो फलां कुरान उस पर तो ये तर्जमा है, इस लफ्ज़ का तर्जमा तो यहाँ पर और है, तुम मुझे किसके पास ले गई हो, मीर मेखे निकालना वहाँ सबके सामने बैठ के उनके सामने ही बात कर देना, आप कैसा पढ़ा रही हैं, नहीं नहीं आप फलां कंपनी का यूज़ करें, आप फलां कंपनी का यूज़ करें, आपका ताल्लुक किस फिरके से है, हम तो इस फिरके को नहीं मानते, ये तुम मुझे कहाँ ले आई हो। इस तरीके से आप परेशान ना हो कि मैंने किसी को दीन की दावत दी और वो आई नहीं, मेरा कहना मेरा इबलाग का काम ज़ाया हो गया, नहीं अगर वो आ जाती तो आपके लिए ही खराबी का सबब बनता, आपके लिए ही मुश्किलें पेश आती। तो जिनके दिलों में मुनाफ़त होती है, मुनाफ़त किसको कहते हैं, मुनाफिक इंसान कौन होता है, चार निशानियां, चार से पांच निशानियां, चार मैं बता देती हूँ, जब बात करेगा झूठ बोलेगा, जब उसके पास अमानत रखवाई जाएगी उसमें खयानत करेगा, जब वादा करेगा उसमें खयानत वादा खिलाफी करेगा, और पहले अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ेगा बाद में उसको छोड़ देगा, अल्लाह की इबादत करने वाला होगा लेकिन उसके बाद जो है अल्लाह की इबादत में कमी करता करता उसको छोड़ देगा और वो इंसान जो है मुर्तदी तक चला जाता है। तो फिर अगर जो है ये अल्लाह की राह में आ ही जाते तो ये तुम्हारे लिए जो है वो खराबी ही रहते। नेक्स्ट है जी आयत नंबर 48, ऐ नबी यकीनन उन्होंने उससे पहले भी फितना फैलाना चाहा और आपके मामलात बिगाड़ने की कोशिश की थी, यहाँ तक कि हक आ गया और अल्लाह का हुक्म गालिब ठहरा जबकि वो नापसंद ही करते रहे, और उनमें से कोई आपसे कहते हैं कि मुझे रुखसत दे दे और फितने में न डालें, सुन लो वो फितने में तो पड़ चुके हैं और बेशक जहन्नम काफिरों को घेरने वाली है, तो उनमें से बाज़ ये बात कह रहे थे हमें रुखसत दे दें, हम नहीं जा सकते, प्लीज़ माजरत है मैंने फलां काम करना है, मैंने ये करना है, मैं नहीं जा सकती, तो फिर उनको उस फितने में पड़े रहने दें। आपका काम क्या था, पहुंचा देना, आपने पहुंचा दिया। नेक्स्ट है जी आयत नंबर 50,
ऐ नबी, अगर आपको कोई भलाई पहुंचती है तो उन्हें दो उन्हें बुरी लगती है, और अगर आप पर कोई मुसीबत पड़ती है तो वो कहते हैं हमने अपने मामले में पहली एहतियात बरती थी, और वो खुश खुश लौट जाते हैं। अब जो खवातीन दौरे कुरान के लिए किसी के घर इकट्ठी होती हैं, अब वहाँ पैसा हुआ कि जो जो भी थी उन्होंने दौरे कुरान करवाया, साथ में ना तस्बी या कह लें मिसवाक या कोई ना कोई चीज़ जो थी तोहफे में दे दी, या इफ्तारी के लिए कुछ ना कुछ तोहफे में दे दिया। तो जब आपको कोई भलाई पहुंची तो उनको बुरी लगी कि ये क्या बात हुई, मैं भी चली जाती मुझे भी मिल जाती। और जब कोई मुसीबत मिली, अब रास्ते जाते जाते कीचड़ में पाँव पड़ गया, और या जूता टूट गया, या वहाँ जाके भी कुछ ऐसा वहाँ कोई जूता टूट गया, या तबीयत ख़राब हो गई कहीं बैठे बैठे बुखार हो गया, वापस ये अचानक कोई टेम्परेचर चेंज था, एसी लगा हुआ था अंदर कुछ भी, तो टेम्परेचर चेंज होने की वजह से बुखार हो गया। तो जब तुम्हें कोई मुसीबत पहुँची तो उसने क्या कहा, शुक्र है मैं नहीं गई, ये हम भी हो सकते हैं, हमें किसी ने इन्वाइट किया, हमने कहा अच्छा ठीक है चले जाते हैं, अगर वहाँ पे चीज़ें वगैरह मिल रही हैं माले गरीमत या कुछ भी तोहफे वगैरह मिल रहे हैं, हमने कहा काश मैं भी चली जाती, वहाँ पे बिरयानी थी, अच्छा हो आज मेरी बिरयानी रह गई, मुझे इफ्तारी में बिरयानी खाती। लेकिन अगर वहाँ पे जाते हुए कोई मसला पेश आ जाता, लाइट चली जाती, उनको वैसे दौरा कुरान देना पड़ता, किसी किस्म की कोई डिवाइस का स्पीकर ना होता, तो कहती शुक्र है मैं नहीं गई, शुक्र है मैं नहीं गई। तो ये रवैया होता है कि जब किसी किसी को अल्लाह की राह में निकलने का दावत दी जाती है, और अगर जब जो दावत देने वाले उसको कोई बुराई पहुंचे तो ये बड़े खुश होते हैं, शुक्र हम नहीं गए, और अगर इनको कोई भलाई पहुंचे तो ये कहते हैं अल्लाह मैं भी चली जाती, ये क्या हो गया। ठीक है, तो नेक्स्ट है जी हमारे पास 51, एनवी कह दीजिए, हमें तो सिर्फ वो मुसीबत पहुंचेगी जो अल्लाह ने हमारे लिख दी है, हमारा वही कारसाज है, मोमिनों पर अल्लाह ही को भरोसा रखना चाहिए। यानी कि मुसीबत तो वो पहुंचेगी मोमिनों को जो अल्लाह ने लिख दिया, तुम पर तो वो भी पहुंचेगी जो तुमने अल्लाह के हक में कमी की है। ऐ नबी कह दीजिए, तुम हमारे हक में दो बलाइयों में से बस एक फतह या शहादत का इंतजार करते हो, और हम तुम्हारे हक में ये इंतजार करते हैं कि अल्लाह तुम्हें हम अपने पास से अजाब दे या हमारे हाथों अजाब दिलवाए, चुनाचा तुम भी इंतजार करो, बेशक हम भी तुम्हारे साथ मुंतजिर हैं। ऐ नबी कह दीजिए, तुम खुशी से खर्च करो या ना खुशी से, तुम में से हरगिज कबूल नहीं किया जाएगा, बेशक तुम नाफरमान लोग हो, और उनके खर्च किए हुए माल कबूल किए जाने में सिर्फ एक अमर माने है कि उन्होंने अल्लाह के साथ और उसके रसूल के साथ कुफर किया, और वह नमाज के लिए सुस्त होकर ही आते और वह नागवारी ही से खर्च करते हैं। अब इनकी मजीद निशानियाँ बताई गई, ये लोग कैसे होते हैं। इमाम इब्न कय्यम रहमतुल्लाह कहते हैं इसकी मजीद तफसीर में कि नमाज के बारे में जो सुस्ती की बात आई ना, कि नमाज में छह सिफात अगर किसी इंसान के अंदर है ना तो वो मुनाफिक है, उसके अंदर निफाक है, छह में से कोई एक भी हो। नंबर एक, नमाज की तरफ जाते हुए सुस्ती करना। नंबर दो, नमाज दिखावे के लिए पढ़ना, यानी कि किसी को आते ही लंबी कर दी नमाज, अकेले में आहिस्ता थोड़ी थोड़ी पढ़ते रहे, किसी को होते लंबी लंबी नमाजें पढ़ती। नंबर तीन, ताखीर करना, लेट पढ़ना नमाज, आखिरी टाइम में जाकर पढ़ना। नंबर चार, जल्दी जल्दी ठूंगे मारना, बस ये सदा क्या सुबह अभी सुबह ये खड़े हो ये सदा क्या ऐसे, ठीक है। नंबर पाँच, बाज बार नमाज में हमेशा पीछे रहना। तो ये खुसलतें जो हैं ये मुनाफिक में पाई जाती हैं। तो यहाँ पे क्या बताया दिया गया कि ये नमाज में सुस्ती करते हैं और नागवारी से खर्च करते हैं। मुनाफिक के ऊपर फजर और इशा की नमाज जो है वो भारी होती है। जो इंसान फजर की नमाज छोड़े और इशा की नमाज छोड़े, जान ले मुनाफिक है, ठीक है। हमें पता ना चले कि ये झूठा है, झूठ से ना पता चले, वो इतना मतलब एक्सपर्ट हो झूठ बोलने में, एक्सपर्ट हो वादा खिलाफी करने में, एक्सपर्ट हो अमानत में खयानत करने में, हमें पता ही ना चले, यहाँ से जान ले नमाजों से। नमाजों में सुस्ती करने वाला होगा, फजर की नमाज छोड़ने वाला होगा, ईशा की नमाज छोड़ने वाला होगा, क्योंकि मुनाफिक के ऊपर फजर और ईशा की नमाज जो है वो सबसे भारी गुजरती है। नेक्स्ट है जी आयत नंबर 55, चुनाचा उनके माल और उनकी औलाद आपको हैरत में न डाले, यकीनन अल्लाह यही चाहता है कि उनकी वजह से उन्हें दुनिया की जिंदगी ही में अजाब दे और उनकी जाने हालत कुफर ही में निकले, और वो अल्लाह की कस्में खाते हैं कि बेशक वो तुम में से है, हालांकि वो तुम में से नहीं बल्कि वो तो डरपोक लोग हैं। अगर वो कोई पनाह की जगह या गार की या कोई और कुछ बैठने की जगह पाए तो उसकी तरफ जरूर भाग निकले और रस्सियां तड़ाकर, और उनमें से बाज वो हैं कि आप पर सदकात की तकसीम में एतराज करते हैं, चुनाचा अगर उन्हें उनमें से कुछ दे दिया जाए तो राजी रहते हैं, और अगर उनमें से ना दिया जाए तो वो झट नाराज हो जाते हैं। ये भी एक और खसरा बता दी गई है कि जब उनको कुछ मिलता है तो राजी, तोहफे तहफ देते रहें, खजूरें देते रहें, सब कुछ देते रहें, राजी रहेंगे, लेकिन जब उनको कुछ ना दिया जाए तो वो झट से नाराज हो जाते हैं, आपने तो हमें कुछ दिया ही नहीं, ना हमें ईदी दी है, ना कोई इफ्तारी की है, ना इफ्तारी पे बुलाया है, ना हमारे घर इफ्तारी भेजी है, हम तो इतना कुछ करते हैं, नाराज नहीं हम आपसे बात ही नहीं करेंगे, ये कोई बात होती है। ये एक और खसरा बताई गई है, और क्या ही अच्छा होता अगर उस पर राजी होते रहते जो अल्लाह ने और उसके रसूल ने उन्हें दिया, और कहते कि अल्लाह ही हमारे लिए काफ़ी है, जल्दी अल्लाह अपने फजल से देगा और उसका रसूल भी, बेशक हम अल्लाह ही की तरफ राग हैं। ज़कात तो सिर्फ फ़कीरों और मस्कीनों और उनके अहलकारों के लिए है। अब यहाँ पर ज़कात के बारे में मज़ीद यहाँ पर बताया जाएगा,
ज़कात किस किस को मिलेगी, किस किस को मिल रही है, फ़कीर को, मस्कीन को, और जो भी ज़कात कलेक्ट करने जाते हैं ना अहलकार, उनके उनको उनको भी दी जाएगी, उनकी तनख्वाहें भी ज़कात के माल में से ली जा सकती हैं, और उसकी वसूली पर मुकर्रर है, ठीक है, जो उसकी वसूली पर मुकर्रर है, और उनके लिए जिनकी दिलदारी मकसूद है, और गर्दने छुड़ाने, इनकी गुलाम को आज़ाद करने के लिए भी ज़कात दी जा सकती है, और कर्जदारों के कर्ज उतारने के लिए भी, ठीक है। आपके जैसे जैसे मैंने पिछले दिन भी कहा था कि मेरे जाने वाले हैं उनके ऊपर कर्ज है, अगर किसी भी ज़कात देनी हो तो मुझसे रब्ता करें, क्योंकि मेरा मैसेज था कि ज़कात के लिए उनकी जो है वो मदद की जाए, कर्ज उतारने के लिए उनकी जो है मदद की जाए, उनके ऊपर कर्जा जो है काफ़ी ज़्यादा है। तो यहाँ पर भी कर्जदारों के बारे में जो है बताया गया कि कर्जदारों का कर्ज जो दिया जा सकता है ज़कात के माल में से, और अल्लाह की राह में मुसाफिरों की मदद में, ये अल्लाह की राह में खर्च करने के लिए, यानी कि किसी की कोई अल्लाह की राह में इल्म हासिल करने के लिए निकला, दीन की शहादत के लिए निकला, तो उनका माल जो लेके दिया जाए, तो बुक्स वगैरह लेके दी जा सकती है, तो उसके लिए भी, और मुसाफिरों के लिए भी, कोई सफर कर रहा था, सफर में उसका मटवा चोरी हो गया, आपके पास ज़कात का माल पड़ा हुआ था, आप उसमें से उसको कुछ माल दे सकते ताकि वो अपने घर तक पहुँच जाए, ठीक है। ये अल्लाह की तरफ से फ़र्ज़ है, और अल्लाह खूब जानने वाला हिकमत वाला है। तो यहाँ पे सब जितने भी मसारिफ है कर्ज जिनको जिनको ज़कात दी जा सकती है, वो यहाँ पे आ चुके हैं नंबर 60 में। और मुनाफिकों में से बाज़ वो हैं जो नबी को तकलीफ़ देते हैं और कहते हैं कि वो तो सिर्फ कान है, ये हर एक की सुन और मान लेते हैं, यानी कि रसूलुल्लाह सल्लम पूरे अरब में जो थे मक्का में सबसे ज़्यादा सुनने वाले थे दूसरों की तकलीफ़ें परेशानियाँ, तो इनको इस बात से बड़ा एतराज़ था। आप कह दीजिए मैं तुम्हारे खैर का कान हूँ, वो अल्लाह पर यकीन रखता है और मोमिनों की बातों पर यकीन और मोमिनों की बातों पर यकीन रखता है, और तुम में से जो ईमान लाए उनके लिए रहमत है, और जो लोग अल्लाह के रसूल को तकलीफ देते हैं उनके लिए दर्दनाक अजाब है। ए मुसलमानों, वो मुनाफिकीन तुम्हारे सामने अल्लाह की कस्में खाते हैं ताकि तुम्हें राजी रखें, हालांकि अल्लाह और उसका रसूल ज्यादा हकदार है कि वो उन्हें राजी रखे अगर ये लोग मोमिन हैं। तो आयत नंबर 62 में बेसिकली क्या बात बताई गई है कि अल्लाह को राजी रखना ज्यादा जरूरी है, ना कि लोगों को। लोग राजी नहीं हो सकते, ठीक है, छोड़ दें लोगों को राजी करना, अल्लाह को राजी करें। क्या उन्हें मालूम नहीं हुआ कि बेशक जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल की मुखालफत करता है तो उसके लिए जहन्नुम की आग है, वो हमेशा उसमें रहेगा, ये बहुत बड़ी रुसवाई है। मुनाफिकीन इस बात से डरते हैं कि उन मुसलमानों पर कोई सूरत नासिल कर दी जाए जो उन्हें हर बात बता दे, जो इन मुनाफिकों के दिलों में है, कह दीजिए तुम मजाक करते रहो, बेशक अल्लाह वो बातें जाहिर करने वाला जिससे तुम डरते हो, और अगर आप उनसे पूछे तो वो जरूर कहेंगे कि तुम तो सिर्फ शुगल के तौर पर बातें दिल लगी करते थे। कह दीजिए क्या तुम अल्लाह उसकी आयतों और उसके रसूल के साथ मजाक करते थे, अब बहाने मत बनाओ, यकीनन तुमने अपने ईमान के बाद कुफर किया है, अगर हम तुम में से एक ग्रोह को माफ़ भी कर दें तो दूसरे ग्रोह उसको उसकी वजह से अजाब देंगे कि वो मुजरिम थे। मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें सब एक ही जैसे हैं, वो बुरे काम का हुक्म देते हैं और नेक काम से रोकते हैं, और खर्च करने से अपने हाथ रोके रखते हैं, उन्होंने अल्लाह को बुला दिया तो उसने भी उन्हें बुला दिया, बेशक मुनाफिकीन ही नाफरमान है। अल्लाह ने मुनाफिक मर्दों और मुनाफिक औरतों और काफिलों से दोजख की आग का वादा कर रखा है, वो उसमें हमेशा रहेंगे, और वो दोजख उन्हें काफी, और अल्लाह ने उन पर लानत की और उसके लिए कि वो और उनके लिए दायमी अजाब है। देखें मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें और काफिर, मुनाफिक फिर भी ये इनके बारे में फिफ्थ पारे के लास्ट में हमने पढ़ा था कि ये जहन्नुम के निचले गड़े में रहेंगे, जहन्नुम में भी जो सबसे निचला गड़ा होगा ये उसमें मुनाफिक रहेंगे, क्योंकि ये दिखावे का ईमान लेकर आए थे, दिखावा करते थे, ये इस वजह से इनको जो है वो सजा दी जाएगी निचले दर्जे की जहन्नुम में। नेक्स्ट चलिए जी, नेक्स्ट है हमारे पास आयत नंबर 69। मुनाफिको तुम उन लोगों की तरह हो जो तुमसे पहले थे, वो कुव्वत में तुमसे कहीं जबरदस्त और माल और औलाद में कहीं ज्यादा थे, चुनाचा वो दुनिया में अपना हिस्सा बरत चुके, बस तुमने अभी अपना हिस्सा बरत लिया, जिस तरह उन लोगों ने अपना हिस्सा बरत लिया जो तुमसे पहले थे, तुम फजूल बातों पर उलझे रहे जिस तरह वो फजूल बातों में उलझे रहे, यही लोग हैं जिनके अमाल दुनिया और आखिरत में बर्बाद हो गए और यही लोग खसारा पाने वाले हैं। क्या उन तक उन लोगों की खबरें नहीं पहुंची जो उनसे पहले थे, कौन सी कौमें, कौन से लोग, कौम नूह, कौम आद, कौम समूद और कौम इब्राहिम और मदियन वाले और वो बस्तियां जिन्हें उलट दिया गया, उनके पास उनके रसूल खुली निशानियां लेकर आए, फिर अल्लाह ऐसा नहीं कि उन पर जुल्म करता लेकिन वो खुद ही अपनी जानों पर जुल्म करते थे। मोमिन मर्द और मोमिन औरतें आपस में एक दूसरे के मददगार हैं, मोमिन मर्द और मोमिन औरतें आपस में एक दूसरे के मददगार हैं, वो नेकी का हुक्म देते और बुराई से रोकते हैं। जैसे मैंने पीछे बात की है कि क्या काम हमारे जो हैं वो जिम्मे हैं, नेकी का हुक्म देना, बुराई से रोकना, और नमाज कायम करते हैं और ज़कात देते हैं और अल्लाह उसके रसूल की इताअत करते हैं, यही लोग हैं जिन पर अल्लाह ज़रूर रहम फरमाएगा, बेशक अल्लाह ज़बरदस्त है खूब हिकमत वाला है। अल्लाह ने मोमिन मर्द और मोमिन औरतों से ऐसे बागों का वादा किया है जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, वो हमेशा उसमें रहेंगे, और सदाबहार बागों में पाकीज़ा महल्लात का वादा है, और अल्लाह की रज़ामंदी सबसे बढ़कर नेमत होगी, यही अजीम कामयाबी है, यानी कि उनको जन्नत की खुशखबरी है, लेकिन सबसे बड़ी नेमत होगी अल्लाह की रज़ा, अल्लाह के चेहरे का दीदार। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
अल्लाह ताला हम सबको जन्नत फिरदौस में जो है वो जाने की तौफीक अता फरमाए। रसूलुल्लाह सल्लम ने क्या फरमाया कि तुम जब भी मांगो अल्लाह से जन्नत फिरदौस मांगो। नेक्स्ट है हमारे पास आयत नंबर 73, ए नबी काफिरों और मुनाफिकों से जिहाद कीजिए और उन पर सख्ती कीजिए और उनका असल ठिकाना दोजख है और वो बदतरीन मुकाम है। वो मुनाफिकीन अल्लाह की कस्में खाते हैं कि उन्होंने कोई बात नहीं कही, हालांकि उन्होंने ज़रूर कलमा कुफर कहा था और वो इस्लाम लाने के बाद काफिर हो गए, और उन्होंने जो कुछ और उन्होंने वो जो कुछ करने का इरादा किया था वो जो ना कर सके, और उन्होंने गुस्सा नहीं निकाला मगर इस बात पर कि वो अल्लाह और उसके रसूल ने अपने फजल से उन्हें गनी कर दिया। फिर अगर वो तौबा कर लें तो उनके लिए बेहतर होगा, और अगर वह मुँह मोड़ लें तो अल्लाह उन्हें दुनिया और आखिरत में दर्दनाक अजाब देगा और उनका ज़मीन में कोई हिमायती और मददगार ना होगा। तो तौबा करना ही इसमें हर किस्म की जो है वो खैर व बेहतरी है, और अल्लाह की नाफरमानी की वजह से जो है वो दर्दनाक अजाब मिलेगा। और उनमें से बाज़ वो हैं जिन्होंने अल्लाह से अहद किया था, और अगर उन अल्लाह ने अपने फजल से हमें अता किया तो हम ज़रूर सदका खैरात करेंगे और हम ज़रूर सालिहीन में से हो जाएंगे। फिर जब अल्लाह ने अपने फजल से उन्हें अता किया तो वो कंजूसी पर उतर आए। ये क्या हमारा रवैया नहीं होता? हम अल्लाह से मांगते हैं अल्लाह हमें ये भी दे दें, अच्छा घर मिल जाए, अच्छी गाड़ी मिल जाए, बच्चे से स्कूलों में पढ़ जाएं, और जब सब कुछ मिल जाता है तो कंजूसी करने लगते हैं। फिर जब कोई रिश्तेदार होता है मुश्किल में हम उसकी मदद करना छोड़ देते हैं, माल जमा करना शुरू कर देते हैं, अपना बुरा वक्त भूल जाते हैं, और उन्होंने हक से मुंह मोड़ लिया और वो अपने हद से मुनहरिफ हो गए, बड़ी बड़ी कह लें कि तकरीबात का हिस्सा बनने लगते हैं और दीनी मजालिस में छोड़ना शुरू कर देते हैं, उनको छोड़ देते हैं। तो ये तरीका अख्तियार नहीं करना नेमतें मिल जाने के बाद। फिर अल्लाह ने उन्हें उनके दिलों में नफाक डालकर सजा दी उस दिन तक के लिए जब वो अल्लाह के हुजूर में हाजिर होंगे, इसलिए कि उन्होंने अल्लाह से जो वादा किया था उसकी खिलाफवर्जी की, और वो इसके लिए कि वो अल्लाह से झूठ बोलते थे। क्या ये लोग नहीं जानते कि बेशक अल्लाह ने उनके भेद और उनकी सरगोशियों को जानता है, और बेशक अल्लाह गायब की बातों को खूब जानता है जो उनके दिलों में है। जो लोग तान करते हैं खुले दिल से खैरात करने वाले मोमिनों पर, यानी कि जो खुले दिल से अल्लाह की राह में खैरात करते हैं, और जो लोग उन खैरात करने वालों के ऊपर ताने लगाते हैं कि इसके पास बड़ा माल है, ये बहुत खर्च करती है, ठीक है, तो फिर उनके सदकात की बाबत कहाँ पे थे हम? मेरे से लाइन मिस हो गई है। अच्छा जी, आयत नंबर 79 थी। जो लोग तान करते हैं खुले दिल से खैरात करने वाले मोमिनों पर उनके सदकात की बाबत, और उन पर भी जो अपनी थोड़ी सी मेहनत मजदूरी के सिवा कुछ नहीं रखते तो वो उनका मजाक उड़ाते हैं, अल्लाह भी उनका मजाक उड़ाएगा और उनके लिए दर्दनाक अजाब है। तो किसी के पास थोड़ी रकम है, कोई थोड़ा कमाता है अपने स्किल से, अपनी जॉब से, अपने कारोबार से, तो उसका मजाक ना उड़ाएं। आपको पता है कि एक मौका था जब हज़रत उमर फ़ारूक जो थे अपने घर का आधा माल लेकर आए थे, हज़रत अबू बकर सदीक जो थे अपने घर का पूरा माल लेकर आए थे, और ये लोग जो थे मजाक उड़ाने वाले थे इन सब का जो अपने घरों से माल लेकर आए थे, तो ये आयत जो है उनकी बाबत जो है यहाँ पे आई है। नेक्स्ट है जी आयत नंबर 80, ए नबी आप उनके लिए बख्शिश मांगे या ना मांगे बराबर है। अब जिन लोगों ने अल्लाह की बात नहीं मानी, जंग के लिए नहीं निकले, अल्लाह और रसूल की इताअत नहीं की, फिर आप उनके लिए बख्शिश मांगें या ना मांगें बराबर है। अगर आप उनके लिए 70 से ज़्यादा दफ़ा भी बख्शिश मांगें, जैसे अब्दुल्ला बिन उबई के बारे में आता है ना, उसने आप सलम की आल के ऊपर जो थे इल्ज़ाम लगाए थे, हज़रत आयशा के ऊपर उनकी इज्जत के ऊपर जो थे वो इल्ज़ाम लगाए थे, तो फिर जब इनकी वफ़ात हुई तो इनके बेटे आप सलम के पास आए कि आप इनके लिए बख्शिश की दुआ करें, तो फिर अल्लाह ताला ने कह दिया कि आप उनके लिए अगर 70 से ज़्यादा दफ़ा भी बख्शिश मांगेंगे तो भी उन्हें माफ़ नहीं किया जाएगा। ये इसलिए कि उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल के साथ कुफर किया, और अल्लाह नाफरमान लोगों को हिदायत नहीं देता। जो लोग पीछे छोड़ दिए गए थे वो रसूलुल्लाह के पीछे अपने बैठ रहने पर खुश हुए, और उन्हें बुरा लगा कि अपने माल और अपनी जानों से अल्लाह की राह में जिहाद करें, और उन्होंने औरों से कहा कि सख्त गर्मी में कूच ना करो, यानी कि खुद भी नहीं गए और दूसरों को भी रोका कि बाहर गर्मी बहुत ज़्यादा है, ना जाओ। ऐ नबी कह दीजिए जहन्नम की आग उनसे कहीं ज़्यादा गर्म है, काश वो ये बात समझते। अकली दलील देता है कुरान कि तुम्हें गर्मी लग रही है अल्लाह की राह में निकलते हुए, तो ये बात जान लो कि जहन्नम की आग तो उससे भी कहीं ज़्यादा गर्म है। इस वक्त का रमज़ान जो है इस साल का
थोड़ा ठंड में आया है, जिन इलाकों में ठंड है अभी कुछ इलाकों में गर्मी आ चुकी है, लेकिन पहाड़ी इलाकों की तरफ जो है अभी भी कुछ दिन इतना गर्म नहीं है, रात तो बहुत ज़्यादा ठंडी हो जाती है। तो जब गर्मी में रोजे थे उस वक्त दौरे कुरान के लिए निकलना, उस वक्त तो ऑनलाइन का सिस्टम ही नहीं था, से ये जब कोरोना के टाइम से पहले तो ऑनलाइन का सिस्टम भी नहीं था, निकल के घर में इकट्ठा होने जाना पड़ता, दरस के लिए जाना पड़ता था, तो गर्मी की वजह से बहुत सारे लोग नहीं आते थे। तो उस वक्त हमें इन आयात की बहुत अच्छे से समझ आती थी जब हम दौरा कुरान कर रहे होते थे या करवा रहे होते थे, कि जब तुम अल्लाह की राह में इस वजह से भी नहीं निकलते अल्लाह के दीन के लिए कि गर्मी है, तो फिर याद कर लो कि जहन्नुम की आग किस कदर गर्म होगी। चुनांचे उन्हें चाहिए कि वो थोड़ा सा हंसे और ज़्यादा रोए उन अमाल की जजा के बदले जो वो कमाते हैं। अल्लाह ने क्या कहा, थोड़ा हंसो और ज़्यादा रो। जब कुरान पढ़ो तो तुम रो, तुम्हारी आंखों से आंसू निकले। और हम कुरान कैसे पढ़ते हैं, कुरान के पढ़ रहे हैं जी, उस बिल्लाह ने शैतान जी बिस्मिल्लाह हमारे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल। अच्छा आज क्या बोला ना, अफ्तारी में दरमियान में बातें कर रहे हैं, बच्चों को चुप करवा रहे हैं, कुरान नहीं अच्छे से पढ़ रहे, अब हंस रहे हैं, कह के लग रहे हैं हमें नहीं पता हम किस आयत पे हैं, अजाब की आयात चल रही हैं, लेकिन हमने जो है इस बात को नहीं देखा। तो यहाँ पे क्या बताया गया कि थोड़ा हंसो और ज़्यादा रो ऐ नबी, फिर अगर अल्लाह आपको वापस ले आए उन मुनाफिकों के किसी ग्रोह की तरफ, फिर वो आपसे जहाद पर निकले की इजाज़त मांगे, तो कह दीजिए अब मेरे साथ कभी भी जहाद पर नहीं निकलोगे, यानी कि जो लोग नहीं गए ग़ज़वा तबूक पे उन लोगों को अब दोबारा किसी किस्म के जहाद में साथ नहीं ले जाया जाएगा, और ना कभी मेरे साथ मिलकर दुश्मन से लड़ो। तुम पहली बार पीछे बैठ रहने पर राज़ी हो गए थे, तो अब भी पीछे रहने वालों के साथ बैठे रहो, और ऐ नबी उनमें से जो मर जाएं आप उनकी नमाज जनाजा हरगिज़ ना पढ़ें, और ना कभी उनकी कब्र पर खड़े हों। अब ये लोग जो नहीं गए थे उनकी बात है, ठीक है, बेशक उन्होंने अल्लाह उसके रसूल के साथ कुफर किया और वो हालत फिस्क में मरे, और ऐ नबी उनके माल उनकी औलाद आपको हैरत में ना डाले, क्योंकि बस इतना ज़्यादा है उसको, उस चीज़ के लिए आपको हैरत नहीं होनी चाहिए। जैसे आजकल काफिरों के पास इतना माल दौलत होता है तो कुछ औरतें कह रही होती है कि ये भी तो कह लें गुनाह के काम कर रहे होते हैं, इनके पास इतना माल है, हम अपने घरों में हैं पर्दे में, हमारे पास तो माल कम है। देखिए माल का ज़्यादा होना कामयाबी नहीं है, कामयाबी है अल्लाह की नज़र में कौन अच्छा है और कौन बुरा है। तो उनकी ऐ नबी उनमें से जो मर जाए आप उसकी नमाज जनाजा हरगिज़ ना पढ़ाएं और ना उसकी कब्र पर खड़े हों, बेशक उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल के साथ कुफर किया और वो हालत फिस्क में मरे, और ऐ नबी उनके माल उनकी औलाद आपको हैरत में ना डालें, बेशक अल्लाह तो चाहता है कि उनकी वजह से उन्हें दुनिया में अजाब दे और उनकी जानें हालत कुफर में निकले। और जब सूरत नाजिल की जाती है तो अल्लाह पर ईमान लाओ और उसके रसूल के साथ मिलकर जिहाद करो, तो उनके दौलतमंद आपसे रुख्सत मांगने लगते हैं और कहते हैं हमें छोड़ दीजिए कि हम घरों में बैठ रहने वालों के साथ रहें, और उस बात पर राजी हो गए कि पीछे रहने वाली औरतों के साथ रहें। अब औरतें चूंकि घरों में होती हैं तो मिसाल यहाँ पे औरतों के साथ ही दी गई है कि ये भी औरतों के साथ बैठने पर बहुत ज़्यादा खुश रहेंगे, और उनके दिलों पर मोहर लगा दी गई लिहाजा वो नहीं समझते। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लम और जो लोग उसके साथ ईमान लाए उन्होंने अपने मालों अपनी जानों के साथ जिहाद किया, और उन्हीं लोगों के साथ भलाइयाँ हैं और यही लोग फलाह पाने वाले हैं। अल्लाह ने उनके लिए ऐसे बागात तैयार किए हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं, वो उनमें हमेशा रहेंगे, यही अजीम कामयाबी है। और देहातियों में से बहानेबाज आए कि उन्हें रुख्सत दी जाए, जबकि वो लोग बैठ रहे जिन्होंने अल्लाह उसके रसूल से झूठ बोला, उनमें से जिन लोगों ने कुफर किया उन्हें जल्दी दर्दनाक अजाब आ पकड़ेगा। ज़ईफ़ों और बीमारों पर जो लोग कोई चीज़ नहीं पाते कि वो खर्च करें उन पर पीछे रहने में कोई गुनाह नहीं, यानी कि जो बूढ़े लोग होंगे जो नहीं निकल सकते, पहाज है, कोई बीमार है, या किसी पर जंग पे निकलने के लिए सवारी नहीं थी, तो फिर उनका जो उज़र है वो कबूल किया जाए। ये ग़ज़वा तबूक की बात है, ठीक है, ये वही ग़ज़वा जो है वो चल रहा है, और अल्लाह बख्शने वाला नहायत रहम करने वाला है। और ऐ नबी ना उन लोगों पर कोई गुनाह जो आपके पास आए और आप उन्हें सफ़र यानी कि जहाद के लिए सवारी दें और आपने कहा कि मेरे पास कोई सवारी नहीं, तो इस हाल में लौट गए कि उनकी आँखें गम से आंसू बहा रही थी कि उनके पास कुछ नहीं है जिसे वो अल्लाह की राह में खर्च करें। यानी कि कुछ लोग रसूल सल्लम के पास आए सहाबा किराम में से, वो जाना चाहते थे, उनके पास सवारी नहीं थी और आप सल्लम के पास भी कोई ऐसी चीज़ नहीं थी कि उनको वहाँ पर सवार करते, तो फिर वो वापस लौट गए और वो रो रहे थे कि हम जाना चाहते लेकिन हमारे पास सवारी नहीं है। ऐ नबी हर्फ तो आता ही लोगों पर है जो आपसे रुख्सत मांगते हैं, हालांकि वो मालदार हैं, उस बात पर राजी हो गए पीछे घरों में रहने वाली औरतों के साथ रहें, और अल्लाह ने उनके दिलों पर मोहर लगा दी चुनाचा वो नहीं जानते। मुश्किल तो उनके लिए है जिनके पास माल था, जिनके पास सवारी थी, लेकिन वो अल्लाह की राह में नहीं निकले। ये मजमून मजीद आगे चलेगा जिसमें तीन ऐसे सहाबा होंगे जो पीछे रह गए थे, लेकिन बाद में उनको एहसास हुआ, उन्होंने तौबा की लेकिन उनकी तौबा डिले कर दी गई। इसका पूरा हम वाकया जो है ना इंशाल्लाह ताला 11वें पारे में ही कवर अप करेंगे। 10th पारा जो हमारा यहीं तक था, होप सो कि आप लोगों की चीज़ें क्लियर हो चुकी हो। इसमें गजवात ही चलेंगे, गजवा इसमें सूरह तौबा में।
चलें जी, अब आप लोगों का है सवाल जवाब का टाइम। किसका जो सवाल हो वो पूछ लीजिए। मैं ज़रा आप लोगों के माइक्स ऑन कर दूँ इधर गूगल वाली साइट पे। जी सबसे पहले किसने हैंड रेस किया है? एक सेकंड, महनूर जी। महनूर जी, महनूर पूछिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी महनूर। मैम, थोड़ी कीमत के बदले अपने अमाल, वो आपने जो एग्जांपल दिया कि बाबा लाख लेके नमाजें पढ़ा, तो क्या हम मरने के बाद अपने पेरेंट्स की हिस्से की नमाज पढ़ सकते हैं? नहीं, नमाज नहीं, अगर नमाज नहीं पढ़ सकते, रोजे रख सकते हैं उनके ना छूटे हुए रोजे रख सकते हैं बस। नमाज खुद ही पढ़नी है, खुद ही पढ़नी है ना, उनके हिस्से की नमाज पढ़ सकते हैं ना उनके लिए कुरान पढ़ सकते हैं। ठीक है, दो चीजें नहीं कर सकते, क्योंकि नमाज और कुरान जो है वो जिंदों के लिए। हाँ, रोजे के बारे में बकायदा मेंशन किया रसूल ने कि मैयत के जो बचे हुए रोजे वो उसके जो वारिस है ना वो रखेंगे। ठीक है मैम। अच्छा मैम, ये सूरह तौबा का आपने बताया कि अगर हम लोग दरमियान से पढ़ें, बेशक तीसरी आयत भी हो तो उसमें बिस्मिल्लाह पढ़ सकते हैं, तो इसकी कहीं से हमें दलील मिल सकती है? मैं देख के बता देती हूँ, वो जो अलबुल तजवीद वाली बुक है ना उसमें ये कहीं बता, मैं आपको देख के बता देती हूँ, ये मिल जाएगी दलील। ठीक है मैम। ठीक है ओके मैम। एक क्वेश्चन ये था कि मैंने ये सुना है कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ख्वाब में आए तो वो शैतान नहीं होता, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ही हैं, तो इसमें कितनी सदाकत है? असलम किसी के ख्वाब में नहीं, मतलब मुझे इसकी कोई नहीं, मेरे पास इसकी कोई दलील नहीं है। ये सुना तो बहुत ज्यादा है। मैंने ये चीज सुनी थी कि शैतान किसी का भी रूप धार सकता है सिवाय आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, लेकिन तो हमें नहीं पता होगा ना, हमें नहीं पता ना कि सल्लम देखने में कैसे थे, हमने देखा नहीं हुआ ना उन्हें, हम कैसे कह सकते हैं कि वो नबी थे? यहाँ पे बहुत ज्यादा ना उलमा का इख्तलाफ आ जाता है इस मौजू पे, हमें पता नहीं है ना वो कैसे थे, हम कैसे कह सकते हैं कि ये नबी थे? जी शबाना का मैं क्वेश्चन पहले लेती हूँ, जैसे शबाना ने पहले हैंड रेस किया। जी शबाना। चले जी, इधर से व्हाट्सएप वाली साइड से कौन है? सनम जी। सनम नहीं, आपने सिर्फ उसके छूटे हुए रोजे रखने, सनम मैंने क्लियर कर दिया, सिर्फ छूटे हुए रोजे रख सकते हैं सवाब देने के लिए नहीं। ठीक है जी, मेरी बात सुना करें सनम, सनम सनम बात सुना करें, सनम बात सुना करें, जो अल्लाहुम्मा नस्तईनुका व नस्तग़फिरुका वाली भी पढ़ सकते हैं और ये वाली भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, ये वाली किसी स्टूडेंट ने मांगी थी तो उनके लिए सेंड की गई है। चले जी, इसके बाद नेक्स्ट, दोनों पढ़ सकते हैं जी। इसके बाद नेक्स्ट किसका क्वेश्चन है? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह बरकातहू। जी आयशा सदीका। आयशा का अभी मेरा सवाल ये है कि जो अगर कोई बंदा बीमार है और उसकी बीमारी ऐसी है कि वो रोजा नहीं रख सकता, तो उसके रोजे का फिदिया जो देने का तरीका है वो क्या होगा? अगर कोई इंसान बीमार, अगर कोई, बाकी अपने माइक ऑफ रख देना, है ना, आपका माइक ऑन है, अपना माइक ऑफ कीजिए। अगर आप कोई इंसान बीमार है और वो इंसान जो है वो रोज़े नहीं रख सकता, तो वो बीमारी के बाद अपने रोज़े मुकम्मल करेगा। लेकिन अगर कोई इंसान ऐसा बीमार है और उसके उसकी बीमारी का चांसेस ही नहीं है ठीक होने, किसी को कैंसर है, ब्रेन ट्यूमर है, तो फिर वो रोज़े नहीं रख सकेगा, तो फिर उसका फिदिया दिया जाएगा। लेकिन अगर कोई सेहतयाब हो गया, उसने फिदिया भी दिया हुआ लेकिन वो बाद में अपने रोज़े पूरे करेगा, उसकी कज़ा देगा। लेकिन अगर कोई बीमारी से नहीं निकलता तो उसका फिदिया है, एक मिस्कीन को खाना खिलाया जाएगा सुबह शाम दो वक्त का। ठीक है, जी जी, अगर एक खाना, मैंने उस दिन उसकी कैलकुलेशन बताई थी, अगर एक खाना जो है,
अच्छा, एक मिस्कीन का जो फिदिया है ना, जैसे मैंने आपको बताया था, रोटी की कीमत 20 रुपये है, 20 रुपीज़ की रोटी है, और सालन की प्लेट जो है वो 100 रुपये की है, ठीक है। आप 20 की बजाय 2 रोटियां अगर लगाते हैं, आप 50 की 2 रोटियां आपको मिलती है, ठीक है, खुले पैसे में। अब 150 का खाना एक टाइम का हो गया, और 150 का खाना एक टाइम का 300, तो एक रोजे का फिदिया फिर 300 निकलेगा। यानी कि आपने अगर एक टाइम का खाना किसी को देना ना, जो भी आप दें उसके पैसों का हिसाब लगा लें कि वो पैसे कितने पैसों में वो खाना आपको मिला, आपने फिर उस हिसाब से 2 टाइम के खाने के पैसे जो है उसका फिदिया बनेगा, ठीक है। भैया की जी, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन किसका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी जुबिया। देखिए, तरावी की जो नमाज है ना, नमाज तरावी आम दिनों में उसको तहज्जुद की नमाज कहा जाता है, और रमज़ान में उसको क़यामुल्लैल या नमाज तरावी कहा जाता है। नमाज तरावी जो है वो एक नफली इबादत है, सवाब इसका बहुत ज़्यादा है, इसको पढ़ने पे गुनाह नहीं है, लेकिन इसका सवाब बहुत है, ठीक है। रसूलुल्लाह सल्लम ने जो है अपने अहल वयाल को आखिरी अशरे में जो थे वो नमाज तरावी के लिए लेकर भी गए थे, एक दिन लेकर गए थे, एक दिन नहीं पढ़ाई थी, फिर एक दिन पढ़ाई थी, एक दिन नहीं पढ़ाई थी, लेकिन इसका सवाब बहुत ज़्यादा। आपसे छूट भी रही है तो उस पर गुनाह नहीं है, वही बात है कि अजर में, बस वही बात है कि अगर साथ वाले पढ़े और आप नहीं पढ़े तो उनका अजर ज़्यादा और आपका कम है, गुनाह नहीं है, इस पर नफली इबादत है, ठीक है। ठीक है जी, बारकल्ला जी। इधर से शायद सायरा आपका क्वेश्चन है, राफे अदनान जी माइक ऑन कर लीजिए। अस्सलामुअलैकुम मैम जी, मैं लुबना हूँ। अच्छा, वालेकुम सलाम जी लुबना जी। मैम ये क्वेश्चन है मेरा कि आपने कहा कि मुर्दों के लिए हम जो है वो नमाज भी नहीं पढ़ सकते और कुरान पानी वो कुरान भी नहीं पढ़ते, जी जी ठीक है जी। तो फिर ये हमारे घरों में जो एक कॉन्सेप्ट बना हुआ है कि हम गैदरिंग करते हैं, कुरान खानी रखते हैं, तो फिर वो इसाले सवाब उन तक पहुंचता है या वो किस जुमरे में आता है? जो हम अपने घरों में गैदरिंग रखते हैं साले सवाब के लिए, वो जिस जिसने जो जो कुरान पढ़ा था ना, वो उसका उसी के अमाल में लिखा जाता है, मैयत को नहीं पहुंचता। अब हमारे माशरे में देखें, जरा मैं खुल के इसके ऊपर बात करूं, मैयत जब पड़ी होती है घर में तो उसके सर पे खड़े होकर सब लोग सूरह यासीन पढ़े होते हैं, डिफरेंट सूरतें पढ़ रहे होते हैं, ये कुरान तिलावत किया जा रहा होता है, उसका अजर पढ़ने वाले का, मैयत को अब अजर नहीं मिल सकता। एक सूरत है जिसपे मैयत को अजर मिलेगा साले सवाब में, वो एक सूरत ये है, जैसे मेरे माँ बाप हैं, उन्होंने मुझे कुरान पाक सिखाया, कुरान पाक पढ़ाया तजवीद से, तर्जमे से, जैसे भी, अब मैं आगे जितने लोगों को वो पढ़ाऊँगी तो वो मेरे, मैं अपने वालदैन के लिए जो है वो कह लें कि सदका जारिया, जो मैं आगे पढ़ाऊँगी या जो मैं नेक काम करूँगी, जो मेरे वालदैन ने मुझे दीन की तालीम दी, तो मैं अपने वालदैन के लिए सदका जारिया हूँ, लेकिन मेरे पढ़े हुए कुरान का अजर उनको नहीं जाएगा, मेरी पढ़ी हुई नमाजों का अजर उनको नहीं जाएगा, मेरे किसी भी अमल का अजर नहीं जाएगा उनको, लेकिन जो मैं नेकी की तरफ काम के लिए आई हूँ, जो मैं कदम उठाती हूँ, जो मैं कुरान पढ़ती हूँ, सिर्फ उसका सवाब वालदैन को जाता है जब वालदैन दुनिया से भी चले जाते हैं। तो नेक औलाद हमारे लिए जो है वो एक सदका जारिया है, लेकिन उसका पढ़ा हुआ, जब औलादें जो है बैठ जाती हैं कि जी हमने आज एक स्पार अपनी अम्मी के लिए पढ़ना है, फलां के लिए पढ़ना है, ऐसे नहीं पढ़ सकते, ये मना है, क्योंकि नबी ने हज़रत खतीजा की वफ़ात के बाद उनके लिए कुरान नहीं पढ़ा था। हज़रत उनकी ज़िंदगी में कितने उनके क्या नाम है, उनके जानने वाले, उनके चचा सब शहीद हो, आपने किसी के लिए कुरान नहीं पढ़ा, कुरान जिंदों के लिए, ठीक है, ये साले सवाब में कुरान पढ़ना नहीं आता। हम सदका कर सकते हैं, सदका जारिया के काम कर सकते हैं, आप जैसे मैंने पहले भी बताया, कहीं पर भी ट्यूबवेल है वहाँ पे पैसे डाल के ट्यूबवेल लगवा दें, नलका लगवा दें, पानी की टैंकी लगवा दें मस्जिद में, पंखा लगवा दें, मतलब वो काम जो जो इंसान और जानवर जिसको पीते रहें, खाते रहें, और वो सवाब रूह को मिलता रहे, उस वो इसाले सवाब में आता है, ठीक है, ये सदका जारिया के कामों में आता है। कहीं पर फल के वो लगवा दें, दरख्त लगवा दिया, ये सारे काम कुरान नहीं आता उसमें, ठीक है। और मैं एक और क्वेश्चन कर लूं? जी जी कर लें। करीबी रिश्तेदार, फॉर एग्जांपल मेरी नानो की डेथ होगी, ठीक है,
हम जो उनके कपड़े जो होते हैं, जो उनके इस्तेमाल में होते हैं, जो उनके लिए हमने नए बनाए होते हैं, वो हम लोगों में तकसीम कर रहे होते हैं, ठीक है। वो जो उनका कंसेप्ट ये होता है कि वो अगला बंदा ये पहन के नमाज पढ़ेगा, या हर साल में एक नया सूट हम उनके लिए लेके सदकाए जारिया करते हैं, किसी नवासी को दे दिया, किसी पोती को दे दिया, किसी बेटी को दे दिया, किसी भी किसी बंदे को भी दे दिया, तो वो किस गमले दुरुस्त है, वो दुरुस्त है। यानी कि आपने मैयत की तरफ से सदका किया, चाहे खाने का कर दे, चाहे कपड़े का कर दे, पहनने का कर दे, सदका किया ना, वो दुरुस्त है, वो तरीका कर सकते हैं, ठीक है। चलें ठीक है, वो आपने किसी के लिए हेल्प की, ठीक है जी। बारकल्ला जी, इधर से किसका था क्वेश्चन? जी जी मैडम, ये मैंने पूछना था कि ये जो इसाले सवाब, जो जब किसी के हाँ डेथ हो जाती है, तो वो जब वो चुवारों के गानों के ऊपर जो लाइला इल्लल्लाह पढ़ते हैं, तो क्या ये सही है कि ये भी गलत है? ये गलत है, ये नबी से साबित नहीं है। किसी की भी वफात के बाद रसूल सल्लम ने जो है इस तरीके से नहीं पढ़ा, ठीक है, ये दुरुस्त नहीं है। मैडम अगर किसी के हाँ डेथ हो जाए तो मैडम क्या करना चाहिए, करना क्या चाहिए? मगफरत की दुआएं हैं, वैया के नस्ताइन जो बुक है ना, जैसे जिसका मैंने पीडीएफ आप लोग साथ शेयर किया था, वैया के नस्ताइन बुक में आप देख लें, मैयत की बख्शिश की जो है उसमें दुआएं आती हैं, और वो दुआएं जो है आप ले जाएं, फोटो कापी करवा के सब में तकसीम करें, वो भी बैठ के पढ़ें और आप भी बैठ के पढ़ें, बस यही करें। अल्लाहुम्मा मग़फिर लहू वरहमहू मर्द के लिए, अल्लाहुम्मा मग़फिर लहा वरहमहा औरत के लिए, ठीक है जी। चलिए जी, एक मैं लास्ट क्वेश्चन और लूँगी, फिर उसके बाद हम क्लास अपनी ऑफ कर देंगे। जी सुमेरा, आपका माइक ऑन हुआ था। जी वालेकुम अस्सलाम। जी हंसला, बस आपको अगर इस तरीके का ख्वाब आया है ना हंजला, तो बस आपने क्या करना है, मैं आपको ना एक ख्वाब जाहिर करने की दुआ भेजूंगी, 3 दफा आपने अपने बाएं साइड पे थुतकार के एक दुआ पढ़नी है, औज़ बिल्लाह मिन शर्री शैतानी व शर्रीहा, और आपने सदका करना है, बस परेशान होना, दोबारा ऐसा ख्वाब नहीं आएगा, और आपने आयतुल कुर्सी पढ़ के जो है फिर सोना है, ठीक है। मैं बस यहाँ पे अब आखिरी एक सवाल था बस, इसको इसके अलावा भी कोई क्वेश्चन नहीं लूंगी, मुझे ज़रा एक ज़रूरी काम आ गया, बाकी सारे क्वेश्चन सॉरी अब मैं कर लूँगी इंशाल्लाह। सुभानक अल्लाहु व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।